in this webinar. I feel proud to be here today on behalf of such an elite group of Vidyan Parsar Noida and National Council for Urban and Rural Development Society Jammu, the organizations which are with credit are bringing science and technology at doorstep of society. The organization Vidyan Parsar is the one to be thanked at this time and ranked for arranging large number of workshops, webinars and seminars, thereby providing an opportunity to NCURDS Jammu to contribute a little bit in this regard. I bid a very warm welcome on behalf of Vidyan Parsar and National Council for Urban and Rural Development Society Jammu to all the renowned guests, speakers and participants who took out their valuable time and joined us today to be part of this webinar. We are honored to have you all with us and are truly delighted with your presence. Apart from this, it is my prime duty on behalf of National Council for Urban and Rural Development Society, Jammu, welcome our chief guest, Dr. Nakul Prasher sir, who is Director Vidyan Parsar Noida, an autonomous body of Department of Science and Technology, Government of India. Dr. Prasher sir is working hard and remains at forefront in connecting young minds to strive towards success and achievement. He has been actively working in the area of science communication and popularization since 1989 through various capacities at various places, with PhD in applied physics. Dr. Prasher sir is an author of many award-winning books and articles. I welcome you, sir, with and are grateful to you, sir, for being with us in today's event. Secondly, today I have got a maiden opportunity to welcome Dr. Bharat Bhushan sir. He is the scientist at Vidyan Parsar, Department of Science and Technology, Government of India. Sir is an expert and a top researcher on effective science and technology communications by conducting and coordinating awareness and training programs, extensions and demonstrations of user-friendly modern science and technologies, especially for rural areas. I welcome you too, sir, in this webinar. The next dignitary who is with us today, I think does not require any introduction, especially for the participants of Jammu and Kashmir, as he is a well-recognized figure, not only in J&K, but across the length and breadth of our country. Yes, I'm talking of Dr. B.K. Tyagi, sir, scientist of Vidyan Parsar. Hello. From years together, Dr. Tyagi, sir, is known for his wonderful contributions in taking science beyond classroom. The most important aspect has been the opportunity to serve India's science and technology communication agenda from a science popularization perspective, enabling learning for the benefits of the citizens of all walks of life. Dr. Tyagi sir has immensely contributed his experience and expertise in Jammu and Kashmir, especially Jammu plan projects for the scheduled tribe class of teachers and students of areas and tribal communities of regional schools. He is the one who is instrumental in molding the life of students and teachers to a great extent. I welcome Tyagi sir from the core of my heart in this webinar. Rest
I hope everyone is well aware of the theme of the webinar. We all know that, like rest of the world, today India too has been facing and fighting with the cruelty of COVID-19, and with each passing day, the news of new variants of this virus has become a global concern. It is now a well-established fact that COVID-19 potentially weakens the body's immune response, which leads to increased vulnerability to other infections, especially for pupils who are immune compromised. A particular concern this time is an infection called mucormycosis, commonly referred as black fungus. The webinar of the day is all about this black fungus. But before going to the black fungus mycosis, let us have the pleasure of listening to the opening remarks of our chief guest. So, first of all, I would like to request the Honorable Chief Guest, Dr. Nakul Prashar Sir, Director Vigyan Prasar, to address the participants of the webinar and cast the light of his knowledge upon us. We would be delighted with your expertise and knowledge in every possible way. Your words are exemplary for all of us. Over to you, Dr. Nakul Prashar Sir. बहुत बहुत शुक्रिया जनाब डॉक्टर अशाक हुसैन साहब, जनाब कुलदीप गुप्ता जी, जनाब जफरुल्ला साहब और मेरे सबसे अजीज और मेरे बड़े भाई की तरह से डॉक्टर बी के त्यागी, और जब बड़ा भाई है तो छोटा भाई भी है मेरे साथ, डॉक्टर भारत भूषण। आज आपने सबने मुझे यहाँ अपने साथ बुलाया, मुझे ये मौका दिया, इतनी इज्जत बख्शी, उसके लिए मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ। और तहे दिल से ये उम्मीद करता हूँ कि आज का जो ये वेबिनार है वो हम सब के लिए, जितने भी लोग यहाँ पार्टिसिपेट करते हैं, उनकी उनकी नॉलेज में इजाफा करेगा, उनकी नॉलेज में, अंडरस्टैंडिंग में बढ़ोतरी करेगा। उसका रीज़न ये है कि डॉक्टर त्यागी को हम सब जानते हैं और आप सब मुझसे थोड़ा ज़्यादा वक्त से जानते हैं, क्योंकि मुझे जुमा 2.5 साल हुआ है विज्ञान प्रसार ज्वाइन किए हुए। और हालांकि डॉक्टर त्यागी को मैं पिछले 25-30 सालों से जानता हूं, जब मैंने अपना साइंस कम्युनिकेशन का बतौर फॉर्मल जो जर्नी थी वो शुरुआत की थी, CSIR का उस वक्त कहलाता था, पब्लिकेशंस इंफॉर्मेशन डायरेक्टरेट, जहां से साइंस की दुनिया, साइंस रिपोर्टर और विज्ञान प्रगति जैसे रिसाले निकलते थे। तो करियर की शुरुआत में 1992 में जब विज्ञान प्रगति के बतौर असिस्टेंट एडिटर के तौर पे मैंने जब काम शुरू किया, तब उस वक्त डॉक्टर त्यागी से एक मुलाकात हुई थी, जिसको उन्हें भी उतना याद नहीं, बट मुझे अच्छे से वो धूमिल याद हैं। बहरहाल तो डॉक्टर त्यागी किस का जो तरीका है बात को समझाने का, एक आम आदमी से जुड़ने का, वो एक ट्रू साइंस कम्युनिकेटर का वो स्वरूप है उनका। और इससे पहले म्यूकर माइकोसिस के ऊपर आपने बहुत अच्छे अच्छे डेलिब्रेशंस किए हैं, बहुत अच्छे अच्छे बातें की हैं और बहुत लोगों तक बहुत पसंद किया गया है। तो मुझे आज उम्मीद है कि ये जो आज हम जो आपने ये डिस्कशन, ये टॉपिक साथ में रखा है, वो बहुत कामयाब होगा, लोग उसे बहुत पसंद करेंगे। बहुत कुछ, जैसे मैंने उनसे आप सबसे कहा, आपकी सबकी नॉलेज में बहुत फरोग होगा और हम उसको आगे लेके चल पाएंगे। विज्ञान प्रसार आपके साथ कई सालों से जुड़ा है और उम्मीद है कि हम आगे भी बहुत कुछ साथ में कर पाएंगे, जिससे इस तरह के तमाम प्रोग्राम जो आम जनता की नॉलेज को बढ़ाने में काम कर सकें, लोगों में एक साइंटिफिक टेंपर और एक साइंटिफिक क्यूरियोसिटी को बढ़ा सकें, वो करेंगे। साइंस कम्युनिकेशन, पॉपुलराइजेशन और एक्सटेंशन, ये तीनों चीज़ें, उसको पहले कम्युनिकेट करना, उसको पॉपुलराइज करना और फिर उसको लोगों तक पहुंचाना, दूर दूर तक पहुंचाना।
वो बहुत जरूरी है और उसके लिए विज्ञान प्रसार शुरू से इट हैज बीन देयर राइट फ्रॉम इंसेप्शन एंड इट्स डिटरमाइंड टू डू दिस। इसके अंदर जरूरत होती है कि अकेला चना भाड़ नहीं फोड़ सकता है, उसमें जरूरत होती है कि हम सब मिलके साथ मिलके इसको करें। और कम्युनिकेशन का बेस जो बेस फंडामेंटल है वो यही है कि जब तक आप अपने सामने वाली की जुबान में उस बात को ना कह सकें तब तक वो बेकार है। इसी सिलसिले में डॉक्टर त्यागी और हम सब ने बहुत सारी दलीलें करी और ये पाया कि हमारी जितनी भी तमाम हिंदुस्तान की जितनी भी जुबानें हैं 22 ऑफिशियल जुबानें हैं, उसके अंदर हमें मुख्तलिफ तरीके से काम करना है। और इस सिलसिले में हमने काम शुरू किया और मुझे आपके साथ ये साझा करते हुए बहुत अच्छा लग रहा है कि साइंस कम्युनिकेशन पॉपुलराइजेशन एंड एक्सटेंशन, जिसका एक शॉर्ट फॉर्म स्कोप कहते हैं, स्कोप इन उर्दू में हमने काम शुरू किया था आज से करीब साल भर पहले। और हम लगातार एक रिसाला उर्दू में निकालते हैं महीने का, माहवार जिसे कहते हैं तजस्सुस। तो मेरी आप सबसे अपील है कि प्लीज अपने अपने ईमेल आईडीज अगर आप डॉक्टर भारत भूषण के साथ मेरे साथ शेयर करेंगे तो मैं वो रिसाला आप लोगों के पास कोशिश करूंगा कि आपके पास बतौर पीडीएफ फॉर्म में और फ्लिप फॉर्म में पहुंचे। इसी सिलसिले के अंदर जब हम ये सारे डिस्कशंस कर रहे हैं तो हमने और हिंदुस्तान की और जुबानों में भी काम किया है, जिसमें बंगला, तमिल, तेलुगु, कन्नड़ वगैरह भी हैं। तो इन 22 जो 8 अमेंडमेंट की जो लिस्ट है उसके अंदर कश्मीरी और डोगरी का भी जिक्र है। तो डॉक्टर त्यागी ने हम सब ने जब डिस्कशन किया तो हम सब ने ये पाया कि हमें उसमें भी काम करना है। और अभी कुछ ही वक्त पहले जैसे मैंने आपसे कहा कि हमने उर्दू में काम किया और उर्दू में लगातार मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी हैदराबाद में काफ़ी काम होता है और हर साल एक उर्दू नेशनल कॉन्फ्रेंस होती है। इस साल का उर्दू कॉन्फ्रेंस करने का भी हम कोशिश कर रहे हैं और ये कोशिश श्रीनगर के सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर के साथ हम करने की कोशिश में हैं। वो कब होगा, कब मुकम्मल होगा, सब कुछ होगा, उसकी सबकी जानकारी आपके साथ साझा करूँगा ताकि हम इस एरिया के अंदर अपने काम में और इजाफा कर सकें, लोगों तक पहुँच सकें। और जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 51H कहता है कि लोगों के अंदर हमें एक इंक्वायरी पैदा करनी है, लोगों के अंदर एक तजस्सुस पैदा करना है जिससे कि वो हर चीज़ को एक रैशनल तरीके से देख सकें। आज के मौजू पे जब माइकोसिस पे आज अपनी तकरीर पेश करेंगे डॉक्टर त्यागी, मेरी उम्मीद है कि आप उसके बारे में बहुत और जानकारी हासिल करेंगे। और मुझे लगता है कि बहुत कुछ कहने को है और बहुत कुछ कहा जा सकता है। सिर्फ जो मुश्किल एक मेरे साथ ये है कि मैं काफ़ी वक्त तक टीचर रहा हूँ और एक टीचर जब तक उसके 40 मिनट पूरे नहीं हो जाते हैं तब तक वो खामोश नहीं होता है। बट मुझे यहाँ खामोश होना पड़ेगा और डॉक्टर त्यागी को ये जगह देनी पड़ेगी ताकि वो आपको आज के टॉपिक से रूबरू करा सकें और हम सब उनको सुनने के लिए बेताब है। चलते चलते मैं आप सबका तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, धन्यवाद देना चाहता हूँ कि आपने इतनी इज्जत बख्शी, मुझे अपने इस प्रोग्राम में शरीक किया। और मुझे ये उम्मीद है कि हम आने वाले वक्त में साथ मिलकर और बहुत सारे काम करेंगे। और अब वक्त आ गया है कि हम जो ये कोविड का, जिसे कहते हैं ऑन द अदर साइड ऑफ द कोविड, हम शायद जल्दी ही पहुंचेंगे। तो ऊपर वाले से यही दरख्वास्त है कि वो सब कुछ ठीक रखे, आप लोग खुश रहें और तंदुरुस्त रहें। सबसे ज़रूरी है कि आप सब लोग खुश रहें, हैप्पीनेस फैक्टर अच्छा होगा तो हम सब अच्छे होंगे और अच्छे काम कर सकेंगे। इन्हीं अल्फाजों के साथ मैं यहाँ पे अपनी बात को विराम देता हूँ और आप सबको इस प्रोग्राम को करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। और प्लीज़ एक ये मौका मिला, इसके लिए त्यागी जी का देना चाहूंगा कि एक 2.5 साल का वक्त गुजर गया और आप लोगों से मुलाकात नहीं हुई, पर बेटर लेट देन नेवर आज मुलाकात हुई कुलदीप जी से, जफर भाई से, अशाफ साहब से। तो मेरी ये कोशिश है कि आप लोग प्लीज कॉन्स्टेंट टच में रहें ताकि हम और त्यागी जी और डॉक्टर भारत भूषण मिलके फिर हम कुछ कर सकें। और जरूर ये आज तो हम वेबिनार में मिल रहे हैं, उम्मीद करते हैं कि इन पर्सन एक अच्छा बड़ा प्रोग्राम हम जरूर विज्ञान प्रसार के साथ और आपके ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलके जम्मू में कर पाएंगे। तो इस उम्मीद के साथ कि सब कुछ ठीक और जल्दी होगा, मैं ये सारा प्रोग्राम डॉक्टर हुसैन साहब को वापस देता हूं और आप सबको बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूं। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।
बहुत बहुत शुक्रिया सर, दैट वॉज इंडीड मोटिवेटिंग एंड एक्सट्रीमली इंफॉर्मेटिव. वी आर सो ऑनर्ड एंड प्रिविलेज टू हैव यू अमंग अस टुडे सर. वी वुड लाइक यू टू बी विद अस ऑलवेज एज अ गाइडिंग फोर्स इन फ्यूचर एनिवर्स टू. जी जरूर, डेफिनेटली सर. हम कोशिश करेंगे कि जितने भी ऑफलाइन प्रोग्राम्स कोविड के बाद होंगे, डेफिनेटली वी विल जस्ट हैव वी विल लाइक टू हैव यू विद अस इन ऑल दोस ऑफलाइन प्रोग्राम्स. और चलते चलते मैं सिर्फ ये कहूंगा कि आप सब लोग साइंस कम्युनिकेशन में इतना सारा काम कर रहे हैं, और तो उसका उसकी रोशनी और उसकी महक पूरे देश में फैले. एक हमारे पास बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स हैं, तो अपने आप जो भी आर्टिकल्स लिखते हैं वो भेजें, और हमारी कोशिश होगी कि हम उसको जल्द से जल्द छाप सकें. इससे होगा क्या कि हम सब का जो मकसद है लोगों तक पहुंचने का, और वो बहुत जल्दी से हम लोग हासिल कर पाएंगे. और तो जो भी आप करें हमारे साथ साझा करें, ताकि हम उसको और आगे तक फैला सकें. जी सर, बिल्कुल सर. आगे बढ़ते हुए प्रोग्राम में अक्सर ये कहा जाता है कि गुड थिंग कम टू पीपल हु वेट, बट बेटर थिंग्स कम टू दोज हु गो आउट एंड गेट देम. यस, द पर्सन हु इज ऑलवेज एट फर्स्ट कॉल टू कम अप, डिलीवर एंड शेयर हिज नॉलेज एंड एक्सपर्टाइज विद ईच एंड एवरीवन राउंड द क्लॉक इज नन अदर देन डॉक्टर भरत भूषण सर. हिज मैन रेस्पॉन्सिबिलिटीज आर टू डिवेलप प्लान्स, पॉलिसीज एंड प्रोग्राम्स फॉर स्टेक होल्डर्स, स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन, एजुकेशन एंड कम्युनिकेशन स्ट्रेटजीज थ्रू द बॉटम अप एंगेजमेंट अप्रोच. सो इट विल बी माई ऑनर टूडे टू इन्वाइट फर्स्ट डॉक्टर भरत सर टू शेयर हिज वैल्यूएबल वर्ड्स विद द पार्टिसिपेंट्स टू एड ग्लोरी इन दिस वेबिनार. ओवर टू यू डॉक्टर भरत भूषण सर. धन्यवाद साहब. नमस्कार सभी को. नमस्कार नकुल सर, त्यागी सर और सभी NRDEC के मेंबर्स जितने हैं, सभी को नमस्कार. सभी पार्टिसिपेंट्स को मेरा नमस्कार. आपने बहुत ज़्यादा ही मेरे बारे में लगता है बोल दिया है. मैं भी सीख ही रहा हूँ, आप लोगों से भी सीख रहा हूँ, त्यागी सर से तो सीख ही रहा हूँ. ही इज माई मेंटोर, वी कैन से अंडर गाइडेंसशिप ऑफ डॉक्टर नकुल पराशर सर. सो ये आई थिंक ये चौथा वेबिनार है जो ब्लैक फंगस पर त्यागी सर के साथ मैं कर रहा हूँ. अलग अलग जगहों पर अलग अलग काउंसिल्स के साथ हम लोगों ने इसको किया है, और इसमें आपको आप ये देखेंगे, आप सुनेंगे जब त्यागी सर को, तो लगेगा कि हाँ नहीं कोई आप किसी मेडिकल प्रोफेशनल से कम को नहीं सुन रहे हैं. लेकिन फिर भी जो भी आप सुन रहे हैं उसे आप जनरल जो एक पब्लिक लेमन लैंग्वेज में, पॉपुलर लैंग्वेज में समझ पाएंगे कि ब्लैक फंगस क्या है. मैं बताना चाहूँगा आप लोगों की दुआ से, आप लोगों के आशीर्वाद से मैं भी कोविड से अभी निकल कर ही आया हूँ. शुक्र है ब्लैक फंगस नहीं हुआ, लेकिन मैं जानने की और सीखने की कोशिश करता हूँ. तो आप लोगों के बीच में ना आते हुए मैं आप लोगों का आगे फिर से धन्यवाद करता हूँ. नमस्कार. थैंक यू सर फॉर शेयरिंग योर प्रोफाउंड एंड डीप वर्ड्स विद अस. We are charmed by your zeal and look forward to be with you in association for future endeavors also. Without consuming any much time and to remain as a hurdle between you and Dr. B.K. Tyagi sir, the man of distinct vision and a fountainhead of illuminating ideas, an idol of knowledge and experience, and inspiration to all of us. Dr. Tyagi sir is always remains busy in delivering great knowledge products using multiple audio, video, visual, as well as e-media for community engagement and participation. Sir, you have motivated us all enough from time to time by being an example of light in darkness. Today here I again got an opportunity, and it is a privilege for me to invite and request Dr. Tyagi to throw a light on the webinar topic
fungus overriding the virus. Over to you, Tyagi sir. Thank you, Dr. Hussain. ये मुझे लगता है कि हम याद हो हमने पहले भी एक वेबिनार किया था जब कोविड की शुरुआत हुई थी, उस वक्त भी किया था और उसके बाद से हम देखते हैं कि सिचुएशन में काफी चेंज आ गया है, बट जो मेन इश्यू था अभी भी जो कोविड है वो खत्म नहीं हुआ है। अगर आज का जो डाटा मैं देख रहा था, जो पूरा डाटा जो एक कोविड मीटर में एक साइट है वो देता है, तो 90 लाख के करीब जो है वो करोड़ जो लोग हैं पूरी दुनिया में इससे इन्फेक्ट हुए, बट उसमें राहत की बात यही रही कि 17 करोड़ लोग जो है वो रिकवर भी हो गए, यानी उन्होंने वो जो, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम देखते हैं कि जो पूरी दुनिया में लगभग 41 लाख के करीब जो लोग हैं उन लोगों ने अपनी जान भी गंवाई। और वो इश्यू होने के बाद हम देख रहे हैं कि कल ICMR की रिपोर्ट आई है कि नो डाउट कि जब फर्स्ट वेव में और जब ये शुरू हुआ था तब हमारे पास ना तो कोई प्रोटोकॉल था ट्रीटमेंट का और ना कोई वैक्सीन थी। उस वक्त जो डेथ रेट था वो जो डेवलपिंग कंट्रीज में हम देखते हैं ज़्यादा था, हमारा काफ़ी बचाव हो गया था क्योंकि हमारी गवर्नमेंट ने बहुत ही प्रिकॉशन जो है उस वक़्त में ली। लेकिन आते आते हम देखते हैं कि जो हमारा सेकेंड वेव जब आया है उस वक़्त हमारे काफ़ी जो फेलियर्स हैं वो सामने आए, और कल ICMR की रिपोर्ट यही आई है कि हमारी जो दोनों इंडिया की जो दोनों वैक्सीन है कोविशील्ड और कोवैक्सीन, उसमें दोनों वैक्सीन के दोनों डोज लेने के बाद भी जो लोग हैं उनको इन्फेक्शन हो रहा है, यानी कि जो नया वेरिएंट है डेल्टा इंडियन वेरिएंट ये काफ़ी पूरी दुनिया में फैल गया है और इसने जो कहें कि एक ताकत जो है वो एक्वायर कर ली है, इसने अपने आप को बदलाव ऐसा कर लिया है कि अगर आपने दोनों वैक्सीनेशन के दोनों डोज ले लिए हैं फिर भी आप जो है सेफ नहीं है। तो लेसन ये मिलता है कि हमारा जो एक जो सोशल नॉर्म्स नया नॉर्म्स जो हमने कोविड की फर्स्ट वेव में अडॉप्ट किया था वो कंटिन्यू रखना है, उससे डेविएट नहीं होना है। लेकिन हम रोज न्यूज सुन रहे हैं कि बहुत सारे जो लोग हैं वो जो हमारे टूरिस्ट डेस्टिनेशन से वहां पहुंच रहे हैं, इतनी भीड़ हो गई है कि लोगों को रास्ते से वापस करना पड़ रहा है, यानी कि अभी जो खतरा टला नहीं है उसके बावजूद भी हमारा जो इरेस्पॉन्सिबल बिहेवियर है वो खुद हम अपनी भी जान खतरे में डाल रहे हैं और जो बाकी लोग हैं जो हमारे कॉन्टेक्ट में आ सकते हैं वो उनके लिए भी और फिर स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन के लिए भी, क्योंकि ये एक कॉन्फ्लिक्ट वाली सिचुएशन हो जाती है जब आपको किसी चीज के लिए मना किया जाता है तो आप कहीं ना कहीं एक एंटी सेंटीमेंट्स गवर्नमेंट के अगेंस्ट में आ जाता है कि देखो हमको जाने नहीं दिया, क्योंकि उत्तरांचल में अभी बहुत लोगों को ये जो वहाँ गाड़ी से पहुंचे थे पूरा कितना किलोमीटर का जाम लग गया, उनको वापस भेजा, तो एक डिसेंटमेंट लोगों में हो गया था कि हम आजाद देश के लोग हैं हमें कैसे मना कर सकते हैं। तो मुझे लगता है कि इस पूरे जो सिचुएशन में जो एक आम आदमी की जो भागीदारी या उसका जो बिहेवियर है जैसा होना चाहिए उसमें कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है दिक्कत आती है और कहीं ना कहीं उसमें जानकारी का भी अभाव है और जानकारी शायद प्रॉपर नहीं है, क्योंकि मैं ये देख रहा हूँ कि जो कोविड के बाद जो पेंडेमिक जिसको कि कई राज्यों ने ऑलरेडी एक एपिडेमिक जो है अपने स्टेट में डिक्लेयर कर दिया है, वो जो ब्लैक फंगस के नाम से जिसे हम जानते हैं, उसका कारण भी कहीं ना कहीं एक बहुत मैं देख रहा हूँ कि हमारी जो लापरवाही नहीं कहूँगा इग्नोरेंस जो है वो इसमें सामने आ रही है। तो मैंने एक प्रेजेंटेशन तैयार किया है इसके ऊपर जिसमें मैंने कुछ फोटोग्राफ्स के जरिए इस पूरे कॉन्सेप्ट को समझाने की कोशिश करी है और ये सुनने के बाद जो भी आपके सवाल जहन में आते हैं उन्हें लिख लीजिए और उसके बाद हम कोशिश करेंगे कि जो सवाल है उनको भी हम एक एक करके उसको भी हम टेकअप करें। तो हाँ ये स्लाइड दिख रहा है मेरा आशिक जी? हाँ, दिख रहा है सर, ठीक है ठीक है।
तो ये एक नया जो इसको एपिडेमिक इसीलिए कहा जा रहा है कि अभी ये थोड़ा इसका जो केसेस हैं वो कम हैं, और ये एक पिक्चर है जो जिस आप जो ब्लैक स्पॉट देख रहे हैं ये एक कहें कि जो म्यूकर माइकोसिस जिसको हम कहते हैं उस बीमारी का एक ये जो फिजिकल जिस रूप में वो सामने आती है वो ये है। हालांकि इसमें इससे बहुत और भयानक पिक्चर्स हैं जो केस टू केस डॉक्टर्स ने ली हैं और शेयर करी हैं, लेकिन वो मैं आपको नहीं दिखाना चाहता क्योंकि वो थोड़ा देखने में अच्छा नहीं है और एक चीज को समझने से ज्यादा डर बैठ रहा है। तो मुझे लग रहा है डरना नहीं है, अगर इसको हम समझ लें और उस सेकंड वेव के पेंडेमिक के दौरान अगर हमसे कुछ इग्नोरेंस हमारी हुई है या कुछ भूल हुई है, भूल चुक हुई है, उसको अगर हम करेक्ट कर लें तो अभी भी इसका जो डर है उससे बाहर आया जा सकता है। तो इसके बारे में इसका साइंस क्या है, इसको कैसे, हालांकि ये जो एक बीमारी है मैं कहूँगा इन्फेक्शन है बेसिकली, ये एक बहुत रेयर इन्फेक्शन है, जनरली आदमियों को नहीं होता है, लेकिन कुछ पर्टिकुलर सिचुएशन अगर हो जाए, आप उस सिचुएशन में है तो हो सकता है। तो ये इस स्लाइड के जरिए हम जानने की कोशिश करेंगे कि ये बीमारी है क्या, कब होती है और सडनली ऐसा क्या हुआ है कि इतने सारे केसेस हम देख रहे हैं कि पूरे इंडिया में हमें देखने को मिल रहे हैं। और ये हमारी जो जून 7 की एक रिपोर्ट थी जो हमारे पूर्व जो हमारे मिनिस्टर थे साइंस टेक्नोलॉजी और स्वास्थ्य मंत्रालय के, उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था उस वक्त यानी कि जून में 7 जून में 28,000 जो केसेस थे ब्लैक फंगस के थे वो रिपोर्ट हुए थे। और उसके एक महीने बाद जिसमें हम देख रहे हैं कि जो वो ये भी शायद जुलाई का ही है, 7 या 8 जुलाई का है, और उसमें हम देख रहे हैं कि 40,000 से ज्यादा जो केसेस हैं वो रिपोर्ट हो गए। और उसमें भी कुछ राज्य ऐसे हैं जहां पे ये केसेस की जो संख्या है वो बहुत ज्यादा है, महाराष्ट्र उसमें से एक है। और इसमें जो गौर करने वाली बात है वो ये कि जो जो जितने लोग थे, मतलब जिसमें से जो इनका जो 40,000 में से अगर इसको डाटा इसको एनालाइज किया गया तो इसमें से जो 85% जो लोग थे जिनको ब्लैक फंगस हुआ वो एक स्टेज में कोरोना से भी मतलब इन्फेक्ट हुए, यानी कि वो कोरोना का जो सेकंड जो सीवियर स्टेट थी जिसमें हॉस्पिटलाइजेशन भी हुआ और दवाइयां भी जो है वो भी खानी पड़ी, इसमें स्टेरॉइड भी शामिल थे, वो लोग इसमें इसमें उसका उसका जो प्रतिशत है वो 85% है, ये डाटा आज की तारीख का कहता है। और 64% वो लोग थे यानी कि कोरोना भी हुआ और वो डायबिटिक भी थे, यानी कि उनको शुगर की बीमारी भी थी, शुगर लेवल उनका फ्लक्चुएट होता था किसी ना किसी कारण से। तो ये दो फैक्टर ऐसे हैं हम देख रहे हैं कि जिन जो मैक्सिमम जो लोग हैं जो इस कोरोना या कहें कि म्यूकर माइकोसिस या ब्लैक फंगस से इन्फेक्ट हुए हैं। तो ये एक कहीं तो इसका कहीं ना कहीं एक दोनों चीजों का रिलेशनशिप है कि, और इसमें जो हम देख रहे हैं कि इसमें एक और जो डराने वाली बात थी वो ये कि अगर वो शुगर फ्लक्चुएशन का केस है, कोरोना हुआ है और शुगर भी है, तो एज ग्रुप हम देख रहे हैं उसमें बहुत छोटी एज ग्रुप के भी 7 या 8 साल के बच्चों को भी ये ब्लैक फंगस का इन्फेक्शन हुआ है। बॉम्बे में 2 केसेस ऐसे आए थे जिसमें कि वो बच्चे की एक बच्चे की पूरा आंख ही निकालनी पड़ी, इन्फेक्शन इतना बढ़ गया था, क्योंकि जैसा मैंने कहा कि ये होता तो बहुत रेयरली है ह्यूमन बींग्स में, लेकिन अगर हो जाता है तो इसका जो मोर्टेलिटी रेट है वो बहुत ज्यादा है, वो हम आगे देखेंगे समझने की कोशिश करेंगे। और कोरोना से जो एक मेंटल हेल्थ के ऊपर जो इफेक्ट हुआ है या हो रहा है, यानी अगर कोरोना से रिकवर भी हो गए हैं उसके बावजूद भी जो मेंटल ट्रॉमा है, यानी कि अभी कल एक न्यूज मैं देख रहा था उसमें जो पोस्ट कोविड का जो सिनेरियो है उसमें कुछ सिम्टम्स ऐसे हैं उसको एक अलग बीमारी का ही दर्जा दे दिया गया है, ये अभी कल का ही रिपोर्ट था। और उसमें जो जो ज्यादातर केसेस में क्या हो रहा है कि क्योंकि इसका ट्रॉमा कहें कि जो मानसिक जो इसके ऊपर जो असर पड़ा वो इतना ज्यादा है कि कुछ लोग अभी भी उस कहें कि डर से या उस भयानकता से या कहें कि उस सिचुएशन से मेंटली गुजर नहीं पाए, वो कहीं ना कहीं अभी भी क्राइसिस है। और वो जो एक कहीं ना कहीं एक स्ट्रेस है, जो स्ट्रेस क्योंकि अभी शुरुआत में डॉक्टर पारेषर ने कहा कि खुश रहें, तो अगर हम खुश नहीं रहते
स्ट्रेस रहता है तो हमारा इम्यूनिटी जो जो इम्यूनिटी है शरीर की वो भी कम हो जाती है। तो खुश रहना बहुत जरूरी है, एंग्जाइटी में नहीं रहना। लेकिन जो कोविड के बाद जो सिनेरियो हुआ है, खासकर वो लोग जो उस बीमारी से गुजरे, वो कहीं ना कहीं इस चीज को फेस कर रहे हैं, कहीं ना कहीं एक डर उनके साथ अभी भी लगा हुआ है। और जिसमें उसको ओवरकम करने के लिए वही है कि खुश रहें, योगा थोड़ा बहुत जितना कर सकते आपकी हेल्थ पर तो वो करें। तो ये चीजों का जो पोस्ट कोरोना अगर आपको हुआ है और आप उसके बाद उससे रिकवर हो गए हैं, तो अभी भी जो सिचुएशन है वो इसका मतलब ये है कि अभी भी आपको बहुत सावधानी बरतनी है। उसको ये नहीं मान लेना है कि आप बिल्कुल ठीक हो गए। और जैसा मैंने कहा कि ये जो हमारा जो डेल्टा है, वायरस है, जो इंडियन ओरिजिन का जिसका माना जाता था, पहले उसको इंडियन वेरिएंट बोल रहे थे, लेकिन अभी WHO ने नाम जो है उनका सबका बदल दिया है कि हम उसको कंट्री से आइडेंटिफाई ना करें। तो ये जो पूरे दुनिया में अभी हम देख रहे हैं कि ये डाटा कहता है कि ये 60% जो केसेस अभी मिल रहे हैं वो डेल्टा वेरिएंट के हैं। तो जो फादर कोरोना है वो डेल्टा वेरिएंट को ताज पहना रहा है कि भाई तुम ही हो अब आने वाले समय के, तुम ही राजा हो, इसलिए हम तुमको जो प्रिंस हो ना, एज अ प्रिंस हम तुमको डिक्लेयर कर रहे हैं। अब जरा ये इस फंगस के बारे में और वायरस के बारे में जानने की कोशिश करें कि अभी तक हमारे पास ऑन रिकॉर्ड जो जो डाटा है, WHO के पास भी है और हमारा भी जो मेडिकल के जितने भी कंसर्न डिपार्टमेंट है उसमें, लगभग 1400 पैथोजेंस को हमने आइडेंटिफाई किया है जो हमको बीमार करते हैं, और जिसमें हम देखते हैं वायरस भी है, बैक्टीरिया भी है, फंगस भी है, और छोटे एनिमल भी हैं जो पेट में, जैसे अमीबा हो गया, अमीबाइसिस हो गया, या आपका टेप वॉर्म है या एस्केरिस है, वो आपके पेट में हो सकता है। तो वो ये यानी कि लगभग 1400, और उसमें अगर हम देखें तो ये 1401 जो था रफली, मैं एक एग्जाम्पल के तौर पे कह रहा हूँ, वो करोना वायरस था, क्योंकि करोना वायरस पहले पैथोजन की कैटेगरी में नहीं था, उसके बाद, क्योंकि और इसीलिए क्योंकि उसने हमें अचानक से पकड़ा, ना उसका हमारे पास एक स्टैंडर्डाइज प्रोटोकॉल था ट्रीटमेंट के लिए, और ना हमारे पास उसकी वैक्सीन थी। हालांकि अब ये सिचुएशन जो है काफ़ी उससे बेटर है इस टाइम पे, हमारे पास दो तो इंडियन और काफ़ी और जो बाहर की वैक्सीन हैं वो अवेलेबल हैं। लेकिन जैसा मैंने कल कहा कि कल ICMR की रिपोर्ट है, वो फिर एक थोड़ी डराने वाली बात कहती है कि ये जो डेल्टा वेरिएंट है, यानी कि अगर आपको दोनों वैक्सीन लग गई हैं उसके बावजूद भी आप खतरे में हैं, इसलिए जो न्यू नॉर्मल के प्रोटोकॉल है जो उसको फॉलो करना, मास्क लगाना, डिस्टेंस मेंटेन करना और भीड़ भाड़ वाली जगह में नहीं जाना, वो अभी भी जारी रहेगा, क्योंकि ये जो डेल्टा वेरियंट है जो इसका म्यूटेशन रेट है वो बहुत हाई है, और ये अभी तक इस खतरा जो है वो टला नहीं है। और दूसरी बात जो थी वो ये कि जो वो एक कि जो वायरस किसी ना किसी लाइफ फॉर्म के साथ ऑलरेडी रह रहे थे आराम से, जैसे कोरोना वायरस को लें, वो चमगादड़ के साथ रह रहा था जो एस्टैब्लिश थ्योरी है, लेकिन वहां से वो स्विच ओवर करके ह्यूमन बींग्स में आ गया, उसका कारण कुछ भी हो सकता है, तो ये रेट बढ़ गया है। यानी कि इन्वायरमेंट का जो स्ट्रेस है वो इन माइक्रो ऑर्गेनिज्म के ऊपर भी है, और हम उनको ही चांस दे रहे हैं कि वो वहां से जंप करके अपना नया होस्ट तलाशें। तो ये जो जैसे कि पैथोजेंस में ऑलरेडी जो फंगस है वो ऑलरेडी एक आइडेंटिफाइड, मैं कहूँ कि पैथोजन है, ये जो करोना वायरस है डेल्टा वाला, वो अपने फादर को कह रहा है, उन्होंने मेरा नाम जो है चेंज कर दिया, तो वो कह रहे हैं कि हम अब फादर करोना कह रहा है कि हमें एक वर्ल्ड सबमिट करना चाहिए, जितने भी मेरे वेरिएंट है यानी जितने भी मेरे बेटे हैं उन सब के साथ मिला के हमें अब दोबारा से एक स्ट्रैटेजी तैयार करनी पड़ेगी कि ये जो वैक्सीन वगैरह बन गए इसको हम किस तरीके से ओवरकम करें। और यहाँ पर जो जैसे कि शुरू में जो बात थी वो यही था कि जो डेल्टा वेरिएंट है उस पर जो वैक्सीन है कोवैक्सीन और जो दूसरी वाली है कोविशील्ड, वो दोनों इफेक्टिव हैं, लेकिन कल का जो डाटा वही कह रहा है कि 80% लोग वो थे जिनको दोबारा से कराना हुआ, जिनको दोनों डोज लग सकी थी, वो कोविशील्ड वाले थे, लेकिन 8% सिर्फ वो लोग थे जिनको दोनों डोज लग चुकी थी
लेकिन फिर भी सेकेंड टाइम कोरोना हुआ, यानी कि जो दोनों वैक्सीन लगने के बाद भी, हालांकि रेट कम है, इन्फेक्शन जो है उसकी दर भी कम है, लेकिन फिर भी वो अभी जारी है और वो जारी रहेगा। तो हम देखते हैं कि कहीं ना कहीं हमको ये जो नया खतरा आया है वैक्सीन फंगस का, ये भी चालू रहेगा। तो इसलिए ये एक था कि कहीं ना एक अमेरिका से एक वॉइसेस आए थे, थ्योरी उन्होंने की कि ये जो वायरस है कोविड, वो टेस्ट ट्यूब में बना है। तो ये जो बाकी वायरस हैं, बात कर रहे हैं कि अरे इसका कोई माई बाप ही नहीं है, ये तो टेस्ट ट्यूब वायरस है। तो लोगों को इतना बड़ा झूठ बोला कि ये चमगादड़ से आया है। ओके, सो ये दिस इज ए अपडेट। और अब हम आते हैं एक्चुअल जो अब हम प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं। ये एक पिक्चर है, अगर आपके घर में कोई पीछे बारिश के बाद आप देखें कोई लकड़ी या कोई पेड़ का जो अगर तना कटा हुआ पड़ा है, या कोई और जो ऑर्गेनिक मटेरियल है वो पड़ा हुआ है, डेड ऑर्गेनिक मटेरियल आप देखेंगे, उस पर ये फंगस की, या जिसको हम मशरूम भी कहते हैं, ये एडिबल या नॉन एडिबल भी हो सकता है, उसकी ग्रोथ हो जाती है। यानी कि ये हमें दिखाता है कि इसका जो प्रोसेस ऑफ डिके है वो शुरू हो गया। तो यानी पहली बात कि फंगस जो है वो एक ऐसा लाइफ फॉर्म है जो अपना खाना खुद नहीं बना सकता, यानी वो हमेशा हमें एक ऑर्गेनिक मटेरियल जिसमें कभी जान थी, जो डेड हो गया अभी, उस पर ही वो ग्रो करता। और तो यानी कि जो ये ब्लैक फंगस है, इसके साथ भी यही थ्योरी लागू होती है, लेकिन फिर भी हम देख रहे हैं कि ये कुछ लोगों में ये इसका इन्फेक्शन बढ़ रहा है, वो भी हम बात जानने की कोशिश करेंगे। तो यानी कि फंगस है क्या, अगर बायोलॉजी की क्लास आप सबने पढ़ी होगी, उसमें एक एक रिप्रेजेंटेटिव फंगस के बारे में जब बताया जाता है, तो उसमें म्यूकर के बारे में ही हमें समझाया जाता है, और ब्रेड दिखाया जाता है जिसको ब्रेड मोल्ड भी हम कहते हैं, कि ब्रेड को अगर हम कुछ दिन के लिए रख देते हैं, या कोई भी ऐसा फल को हम रख दें, तो उसमें हम देखते हैं कि जो आप पिक्चर में देख रहे हैं ये स्पॉट हमें दिखते हैं, और इसको अगर हम माइक्रोस्कोप के नीचे रख के देखें तो कुछ ऐसा स्ट्रक्चर जो नीचे आप देख रहे हैं, ये बल्ब जैसा, और उस नीचे एक उसमें एक उसका जो एक कहें कि तना जैसा गया हुआ है, ये एक्चुअली इस फंगस का फ्रूटिंग बॉडी है। और प्याज में देखें तो ये बेसिकली उसी फंगस के स्पोर्स हैं, जो ये फ्रूटिंग बॉडी रप्चर होने के बाद अगर जो उसमें से स्पोर निकलते हैं, यानी कि वो दूसरी जगह जाके जहाँ उसको आइडियल कंडीशन मिल जाएगी, मॉइस्चर मिल जाएगा, ऑर्गेनिक डेड मटेरियल मिल जाएगा, वहां पे वो फिर दोबारा से उसका लाइफ साइकिल शुरू हो जाता है। सो दीज ऑर्गेनिज्म आर क्लासिफाइड एज ए किंगडम सेपरेटली। पहले अगर हम देखें तो इनको प्लांट ग्रुप में शामिल किया गया था, बट अभी आज की तारीख में दे आर नॉट इन प्लांट ग्रुप, दे हैव ए सेपरेट किंगडम एक्चुअली ऑल टुगेदर, प्रोस्टेटा जिसको हम ग्रुप कहते हैं। तो ये एक, और इसके आज की तारीख में जो ये ब्रिटेनिका इंसाइक्लोपीडिया से मैंने अपडेटेड फिगर लिया था, लगभग 144,000 इसकी स्पीशीज है फंगस की, जिसको हमने 4-5 ग्रुप में रखा है, जिसमें ईस्ट आता है जो हमारे को दही बनाने के भी काम आता है, बिकॉज फंगस के यूजेस बहुत है। रस्ट है जो हमारे कभी हम देखते हैं फसलों में, कई बीमारी लग जाती है, ज्वार में लग जाती है, गेहूं में लग जाती है। देन स्मट है, ब्लैक उसमें से धुआं निकलता है, जो आप चेरी के प्लांट में आप देखते हैं। देन माइल्ड एंड मोल्ड्स एंड मशरूम्स जो हम खाते भी है। तो इसको हम इतनी कैटेगरी में क्लासिफाई कर सकते हैं, लेकिन जो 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 ये हमारी जो प्रॉब्लम हो रही है ब्लैक फंगस की, दैट इज बेसिकली कम अंडर दिस रस्ट वाला, जो जिसको हम कहते हैं कि वो आप चीज रख दें, ऑर्गेनिक मटेरियल को रख दें, तो उसमें ये ग्रोथ जो है इस फंगस की होने लगेगी। ये आप देख सकते हैं कि अगर कोई फल आप रखते हैं, ब्रेड रखते हैं, तो उसमें इस फंगस की जो है दिक्कत जो होने लगती है। अब क्वेश्चन आता है कि ये बीमारी आदमियों में क्यों हो रही है या होती है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि ये बीमारी पहली बार हो रही है। इसके केसेस ऑलरेडी मेडिकल हिस्ट्री में, मेडिकल अगर रिकॉर्ड में आप देखें, तो ये टाइम टू टाइम ये बीमारी होती रहती है, लेकिन होती किनको है। यानी कि हम देखते हैं कि कई लोग हमें कहते हैं कि उनको साइनस की प्रॉब्लम है। साइनस बेसिकली एक नेजल यहाँ पर कैविटी है, और इसमें
जो म्यूकस है यानी जो नेजल फ्लूड है वो अगर इकट्ठा हो जाए वो सड़ने लगता है, यानी वो ऑर्गेनिक मटेरियल था वो सड़ने लगा और हम सांस ले रहे हैं। इस फंगस के जो स्पोर्स हैं वो हवा में भी अवेलेबल हैं, मिट्टी में भी हैं, हो सकता है पानी में भी हों, लेकिन अगर हमने उसको एक फर्टाइल ग्राउंड प्रोवाइड कर दी अपनी बॉडी में कहीं भी, तो हो सकता है कि वो वहां पे अपनी ग्रोथ, वो जो स्पोर है वहां पे ग्रो करने लग जाए और वो मल्टीप्लाई करने लग जाए। सो साइनस इज वन एग्जांपल, दूसरा लंग्स, तीसरा स्किन है जिसमें हम देखते हैं कभी हमको दाद खुजली वाली जो बात होती है वो है, एंड एंड देन ब्रेन। एक्चुअली ये बेसिकली जो जो इन्फेक्शन है वो स्टार्ट कहाँ से ही होता है, साइनस से ही होगा, नाक से जाएगा, नाक से लंग्स में जाएगा और फिर ब्रेन में जाता है। यानी कि जब अगर ये बीमारी हमको हो जाती है या डिटेक्ट हो जाती है, देन इट हैज टू बी ट्रीटेड बाय ए ग्रुप ऑफ स्पेशलिस्ट, नॉट बाय अ सिंगल पर्सन, जिसमें ये आपका ईएनटी स्पेशलिस्ट भी होगा, देन आपका ये क्या बोलते हैं न्यूरोलॉजिस्ट भी होगा और जनरल फिजिशियन भी होगा और माइक्रोबायोलॉजिस्ट भी होगा। सो बात वही है कि यू कैन इनहेल द मोल्ड स्पोर्स और कम इन टू कॉन्टेक्ट विद देम इन ए थिंग्स लाइक सॉइल रोटनिंग प्रोड्यूस्ड और ब्रेड और कंपोस्ट पाइल्स। जनरली हम लोग इस सिनेरियो में, इस सिचुएशन में हम सभी काम करते हैं लेकिन ये बीमारी नहीं होती। बट यहाँ पर कुछ खास सिचुएशन अभी हमारे साथ क्रिएट हो गई है, इस वजह से ये केसेस जो हैं बढ़ गए हैं। इट मेनली अफेक्ट यू नो पीपल हु हैव हेल्थ प्रॉब्लम or take medicine that lower the body ability to fight germs or sickness. यानी कि ये बीमारी सिर्फ उन्हीं लोगों को हो सकती है जिन जो ऐसी दवाइयाँ ले रहे हैं जो हमारे इम्यून सिस्टम को सुप्रेस करती है, यानी कि स्टेरॉयड हो गए जैसे, या मान लीजिए किसी आदमी का ऑर्गन कोई ट्रांसप्लांट हुआ है, लीवर ट्रांसप्लांट हुआ है या किडनी ट्रांसप्लांट हुई है, तो उस वक्त भी उस पेशेंट को इम्यूनो सुप्रेसिव मेडिसिंस दी जाती हैं कि वो जो बॉडी है, वो जो ऑर्गन है जो ट्रांसप्लांट हुआ है, वो बॉडी उसको एक फॉरेन बॉडी मान के रिजेक्ट ना करे, क्योंकि उसमें जो हमारे इम्यून सिस्टम में आप जानते हैं कि आरबीसी डब्ल्यूबीसी मेनली उसमें काम करती हैं, तो डब्ल्यूबीसी यानी इम्यून सिस्टम की एफिकेसी को हम यहाँ कम करते हैं वो दवाइयाँ दे के कि ऑर्गन रिजेक्ट ना हो। लेकिन एट द सेम टाइम हमको ये खतरा भी है उसमें कि जो अपॉर्चुनेटिक इन्फेक्शंस हैं, कुछ भी हो सकता है, वो वायरस का हो सकता है, बैक्टीरिया का हो सकता है, किसी फंगस का हो सकता है, वो ना पकड़ ले। तो ये केस में हमारे जो अभी जो केसेस हैं उसमें कहीं ना कहीं ये फैक्टर जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। जो 48,000 हम या 44,000 हम केस देख रहे हैं, जनरली एक नेचुरल जो हेल्दी बॉडी में, यानी आपको कोरोना हुआ और आप कोरोना से बाहर निकल गए, कोई दिक्कत नहीं है, इफ़ यू आर फिट, आपका जो बॉडी का इम्यूनिटी कुछ समय बाद हेल्दी फूड आप खा रहे हैं तो नॉर्मलाइज हो जाएगा और वो आपके किसी भी इन्फेक्शन को डिस्पेल करेगा, इंटर नहीं करने देगा। लेकिन अगर हमारा इम्यून सिस्टम इज जैसे मैंने कहा ना कि हमारी बॉडी इज नॉट ए आइडियल होस्ट फॉर दिस फंगस, जैसे कोरोना तो बहुत आइडियल है, आवर बॉडी इज ए वेरी आइडियल होस्ट फॉर कोरोना बट नॉट फॉर दिस फंगस। सो बट यहाँ पर क्या हो रहा है कि तीन चीजें अगर मिल गई हैं कि एक आदमी डायबिटिक है, दूसरा उसको कोविड हुआ है और तीसरा उसने अपने उस ट्रीटमेंट के दौरान स्टेरॉइड भी खाए हैं और उसको कि वो देना पड़ा है, क्योंकि आपने देखा होगा और इस बारी हुआ क्या है कि बहुत सारे सोशल मीडिया पे आपको एक स्टैंडर्ड प्रिस्क्रिप्शन का वो सर्कुलेट हो रहा था कि आपको 3 दिन बुखार नहीं उतर रहा है पैरासिटामोल खा के, तो 4th दिन से आपको ये दवाई खाइए जो था स्टेरॉइड, लेकिन उसका नाम उसमें एज ए स्टेरॉइड नहीं लिखा था, हमने जाके केमिस्ट से खा ली और वो कितनी खानी है बिना विदाउट सुपरविजन ऑफ एनी डॉक्टर, विदाउट एनी एडवाइस ऑफ द डॉक्टर, वो हम खाते गए हैं। अब होता गया है कि जो स्टेरॉइड है इट वॉज अफेक्टिंग दी ब्लड शुगर लेवल, यानी कि वो हमारा जो शुगर लेवल है उसको अफेक्ट कर रहा था, वेदर वी आर डायबिटिक और नॉट। अगर आपने स्टेरॉइड खाए हैं तो आप देखेंगे कि आपका जो शुगर लेवल है वो बढ़ गया होगा। अगर आपने चेक नहीं किया तो उसको तुरंत जो है, बहुत सारी डिवाइसेस हैं आजकल अवेलेबल जिनसे आप अपना शुगर लेवल डेली भी चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर वो पेशेंट या वो लोग जिनको जो डायबिटिक हैं
और जिनको कोरोना हुआ है और जिन्होंने कोरोना के दौरान स्टेरॉइड भी लिए हैं और वो अपने आप ही कर लिया, डॉक्टर के सुपरविजन में नहीं किया, डॉक्टर होते हैं तो वो एक आपको कंट्रोल्ड वे में वो मेडिसिन प्रिस्क्राइब करते हैं। लेकिन यहाँ पर जो जितने मैक्सिमम केसेस हैं, क्योंकि वो ड्रग जो है स्टेरॉइड जिसको हम कहते हैं जो इस केस में रिकमेंड की गई थी, वो डॉक्टर के बिना पर्चे के भी आप केमिस्ट से जाके ले सकते थे। ये सबसे बड़ा हमारे साथ, मैं कहूँ कि इन केसेस के बढ़ने का सबसे बड़ा एक जो कारण था वो यही था कि हर आदमी ने वो अपने आप स्टेरॉइड है वो सेल्फ मेडिकेशन जिसको हम कहते हैं वो करना शुरू कर दिया और ये भूल गए कि उसके साथ जो एक खास हमें प्रिकॉशन रखनी थी कि अपना ब्लड शुगर लेवल भी हमें अपना वो मेंटेन करना था या उसको भी मॉनिटर करना था, वो नहीं किया। और वो सिचुएशन इतनी ज़्यादा बढ़ गई कि हमारी बॉडी का शुगर लेवल इतना ज़्यादा हो गया विच प्रोवाइडेड एन आइडियल कंडीशन फॉर दिस फंगस। और वो शुरुआत उसकी नाक से हुई और हम देखते हैं कि नाक के बाद वो लंग्स में गया, लंग्स के बाद वो ब्रेन में भी गया और फिर ब्रेन के बाद हम देखते हैं कि जितने भी पोर्शन में हमारा जो मॉइस्चर है, क्योंकि इस फंगस को शुगर चाहिए, बेसिकली कार्बोहाइड्रेट चाहिए और दूसरा मॉइस्चर चाहिए। तो जहां पे भी आपका शुगर लेवल बॉडी में ऑलरेडी ज्यादा है तो एवरी पार्ट ऑफ योर बॉडी इज यू नो प्रोन टू दैट इन्फेक्शन, प्लस जहां उसको मॉइस्चर मिल जाएगी। तो आप देखिए कि जो दाद या जो खारिश वाले जो जहाँ पे फंगस का इन्फेक्शन होता है वो ऐसी जगह में होते हैं जहाँ पर उसको मॉइस्चर भी मिलता है, आपके बगल में होगा या गर्दन के पास होगा जहाँ पे ये कॉलर से ढका रहता है, पसीना आता है, मॉइस्चर उसको मिलती है। तो यहाँ पे ये क्योंकि जो डायबिटीज है वो एक खुराक जो है हम उसकी पैदा कर रहे हैं इस फंगस की अपनी बॉडी में। तो डायबिटीज नॉट ओनली इंक्रीज ए पर्सन रिस्क ऑफ सीवियर कोविड 19 बट ऑल्सो प्रोवाइड कंडीशन इन विच फंगल इन्फेक्शन कैन थ्राइव। यानी कि जैसे कि शुरू से ही कहा जा रहा था कि जो लोग डायबिटिक हैं दे आर मच प्रोन टू करोना इन्फेक्शन, लेकिन अगर वो करोना उनको करोना भी हो गया और शुगर लेवल और उनका फ्लक्चुएट हो गया दवाई खा के, तो डेफिनेटली वो लोग जो है इस बीमारी के लिए प्रोन हो गए। और ये मेडिसिन थी स्टेरॉइड डेक्सा मिथेसोन, ये दवाई थी जो लोगों ने बिना प्रिस्क्रिप्शन के कितनी खानी है कैसे खानी है, क्योंकि वो सोशल मीडिया और पब्लिक डोमेन में ये काफ़ी चर्चा थी और हमारे जितने भी फार्मासिस्ट हैं उन्होंने भी वो कोशिश नहीं करी कि वो वेदर दिस मेडिसिन इज बीन प्रिस्क्राइब्ड बाय डॉक्टर और नॉट। तो सेल्फ मेडिकेशन में हमारी जो हालात है वो जो आज सिनेरियो हुआ है ये हुआ। तो जैसे मैंने कहा कि ये जो फंगस के जो स्पोर्स हैं यानी कि जो सीड कहें एक मोटा मोटी लैंग्वेज में, वो हर जगह अवेलेबल है, हवा में भी हैं, सॉइल में भी हैं और जो हमारी वेजिटेबल हम रखते हैं आप देख रहे हैं फ्रिज में भी, कई बारी जो आपकी सब्जी या फ्रूट रखे होते हैं उनकी हालत ऐसी हो जाती है। एंड जैसा मैंने कहा इट इज़ ए सीरियन इन्फेक्शन, इफ टाइमली नॉट डिटेक्टेड इट इज़ यू नो इसका जो मोर्टेलिटी रेट है दैट इज़ वेरी हाई, लेकिन अगर टाइमली डिटेक्ट हो जाता है तो ये प्रिवेंटेबल है और पेशेंट की जान भी बचाई जा सकती है। और इसके जो मोटे तौर पे, क्योंकि कोई अब ये पता कैसे लगे कि कहीं हम लोगों को ये इन्फेक्शन हो तो नहीं गया है, तो और ये सिम्टम्स काफ़ी कॉमन है, तो यहाँ पे बात ये देखने की आपको शुगर है, कोविड हुआ है और आपने स्टेरॉइड लिए हैं और डेफिनेटली तब अगर ये कोई सिम्टम आपको हो रहा है तो डेफिनेटली आपको डॉक्टर को कंसल्ट करना चाहिए इमीडिएटली, जिसमें कि साइनस है, जैसे मैंने कहा कि अगर साइनस कॉन्स्टेंटली पेन हो रहा है एक तरीके का और उसमें जो कंजेशन है और नाक से जो डिस्चार्ज है वो ब्लैक है या उसमें ब्लड के स्ट्रेन आ रहे हैं, सो डेफिनेटली ये आप मतलब इट इज़ ए अलार्मिंग साइन, आपको तुरंत जो है डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। और लोकल पेन ऑन द चिक बोन, वन साइडेड फेशियल पेन और नमनेस और स्वेलिंग, ये काफ़ी बहुत कॉमन सिम्टम्स हैं जो और चीज़ों में भी होते हैं, लेकिन जो जो ट्रिनिटी है तीनों चीज़ों का वो अगर आपकी केस हिस्ट्री में है तो डेफिनेटली अगर ऐसा कुछ हो रहा है तो इट इज़ अ साइन ऑफ अलर्ट फॉर दिस म्यूकरमाइकोसिस। देन लूजनिंग ऑफ टीथ, जॉ इन्वॉल्वमेंट एंड ब्लैकिश डिस्कलरेशन ओवर
ब्रिज ऑफ नोज प्लेट्स, यहाँ पर आप देखें, मैं एक पिक्चर आपको दिखाऊंगा जिसमें ये थोड़ा सा देखेगा, और ब्लर और डबल विजन विद पेन, आंखों में भी धुंधलापन आ जाता है और एक चीज दो दिखाई देती है, और नेक्रोसिस मीन्स लाइक वो कोई पर्टिकुलर ऑर्गन जो है या पार्ट जो है बॉडी का गलने लगता है, सड़ने लगता है, स्किन लाइजेंस वो अगर अंदर किसी इंटरनल पार्ट में है तो बाहर उसके जो रैशेस उस तरीके के आपको दिखाई दे सकते हैं, एंड द चेस्ट प्लेन एंड प्लूलर इफ्यूजन वर्सनिंग ऑफ रेस्पिरेटरी सिस्टम्स, यानी कि ये कुछ ऐसे सिम्टम्स हैं जो अगर आपके आपके केस स्टडी तीन चीजों में ऑलरेडी पॉजिटिव है और ये भी हो रहा है तो डेफिनेटली मुझे लगता है कि हमें डॉक्टर को कंसल्ट करना चाहिए, और ये ऑलरेडी स्टेट्स हैं इंडिया के जिन लोगों ने इसको ऑलरेडी एक एपिडेमिक जो है वो डिक्लेयर कर दिया है, जिसमें महाराष्ट्र और गुजरात का जो एग्जाम्पल इनिशियली काफ़ी ज़्यादा था, अभी थोड़ा कंट्रोल में है, और ये आप देख रहे हैं कि नाउ व्हाई इट इज़ सीरियस इवन मोर देन सीरियस देन द कोविड है, क्योंकि जो कोविड की जो मोर्टेलिटी रेट है उसमें हम देख रहे हैं कि अगर 100 लोगों को हो सकता है तो मैक्सिमम जो डेथ है वो 1 से 20 के बीच में हो सकती है, तो बाकी जो है वो रिकवर हो जाते हैं, यानी जो वायरल इन्फेक्शन है हमारी बॉडी इम्यूनिटी उसको कंटेन कर देती है एंड वी केम आउट विद और विदाउट मेडिकेशन, दैट डिपेंड, बट अगर कोई आदमी ब्लैक फंगस से इन्फेक्ट होता है तो उस केस में जो डेथ रेट है वो 54 से 75% है, आप देख सकते हैं कि मतलब कोई मैच ही नहीं है दोनों बीमारियों का, तो इसीलिए इसमें जो अलार्मिंग साइंस जैसे ही आपको कुछ सिग्नल दिखते हैं इमीडिएटली डॉक्टर को कंसल्ट करना बहुत जरूरी है, एंड ड्रग यूज इन द ट्रीटमेंट हैव ए सीवियर साइड इफेक्ट, क्योंकि ये जो फंगस का इलाज है ये काफ़ी लंबा चलता है और इसमें जो ड्रग्स हैं वो किडनी पे, लीवर पे और न्यूरोलॉजिकल डाइफंक्शनल जो फंक्शन है उस तरीके का, दिमाग पे भी असर डालेगी, लीवर पे तो डालेगी, किडनी पे भी डालेगी, तो उस तरीके की प्रॉब्लम्स भी आती हैं, तो वो कहते हैं ना कि बीमारी से अच्छा है कि पहले ही थोड़ा सावधानी बरत ली जाए और उपाय कर लिया जाए, तो वी शुड नॉट फॉल इनटू द ट्रैप ऑफ दिस डिसीज, सो विदाउट इमीडिएट ट्रीटमेंट एंड और विद एन एंटी फंगल मेडिकेशन एंड ए सर्जरी टू रिमूव नेक्रोटिक टिश्यूज mucormycosis is often fatal, यानी कि बिना दवाई के और बिना मतलब इसमें सर्जरी इन्वॉल्व है और ये अगर कंटिन्यू रहे तो डेफिनेटली जो डेथ है ना वो 100% है, तो इसलिए ये इसको इस बीमारी को थोड़ा सीरियसली लेने का है और बाकी लोगों को इन्फॉर्म करना है, आपके जो भाई बंद हैं, पड़ोसी हैं, रिश्तेदार हैं जो कोविड जिनको हुआ था, जिनको शुगर भी है, अगर शुगर नहीं भी है लेकिन उन्होंने स्टेरॉइड खाए हैं तो हो सकता है अभी भी उनका शुगर लेवल फ्लक्चुएट कर रहा हो क्योंकि वो बहुत टाइम लगता है उसको नॉर्मल होने में, तो उनसे ये इन्फॉर्मेशन जरूर शेयर कीजिए, और जो सिम्टम्स मैंने बताया अगर उस तरीके का कुछ दिखता है तो डेफिनेटली मुझे लगता है कि डॉक्टर की सलाह तुरंत लेनी चाहिए। ये एक क्लिनिकल स्टडी है जो बोलती है कि इवन आपका जो ये क्या कहते हैं होमोग्लोबिन जो है एक नॉर्मल लेवल से ज्यादा है तो वो भी एक साइन हो सकता है, यू आर प्रोन टू दैट काइंड ऑफ इन्फेक्शन, तो उस केस में भी थोड़ा सा, सो विदाउट इमीडिएट ट्रीटमेंट एंड विद एन एंटीफंगल मेडिकेशन एंड ए सर्जरी ये जो है दिक्कत हो सकती है, आप देख सकते हैं कि ये पेशेंट का पूरा आँख ही निकालना पड़ा, इसीलिए मैंने ये ब्लैक फंगस की जो पिक्चर्स हैं बिकॉज वो थोड़ा स्केरी है, वो डरावनी है, इसलिए मैंने उसको इंक्लूड नहीं किया है एंड वी कैन स्किप दैट। सो अब जो हमने इसमें जो वनरेबल ग्रुप है यानी कि वो लोग जो इसके लपेटे में आ सकते हैं वो है कि जिनको कि कोई ना कोई हेल्थ प्रॉब्लम है पहले से, इम्यूनिटी ऑलरेडी, ये मैं कह रहा हूँ कि जिनको कोविड नहीं हुआ है, ये आउटसाइड द कोविड ग्रुप है, जिनको कोई ना कोई ऑलरेडी एक एक एलिमेंट है उसका ट्रीटमेंट चल रहा है और वो ऐसी दवाइयाँ खा रहे हैं जिससे कि मतलब हमारा जो जो इम्यून सिस्टम है वो सुप्रेस होता है, यानी इम्यूनो सुप्रेसिव ड्रग्स हम उसको बोलते हैं, वो अगर हैं तो हमें मुझे लगता है कि थोड़ा हमें ध्यान देना होगा, खासकर जो कैंसर के पेशेंट्स हैं जिनका ऑर्गन ट्रांसप्लांट हुआ है या अनकंट्रोल्ड डायबिटिक केसेस हैं एंड और प्रोलॉन्ग आईसीयू स्टे भी जो है वो भी कई बारी इसका कारण हो जाता है, तो ये एक कुछ क्योंकि ये दीज आर दी एग्जाम्पल
which we have gathered from the clinical reports or jin jo hua hai actually. So ye jo maine kaha ki ye jaise ki this is a case, a picture of a person who is having that mucor mycosis. ये आंख में आप देख रहे हैं कि जो स्किन का कलरेशन है वो चेंज हो गया है. सो अनरेगुलेटेड हमारा जो सेकेंड वेव में इसका जो बढ़ने का कारण था, जो अभी मैं आपसे डिस्कस ही कर चुका हूँ कि अनरेगुलेटेड और अब्यूज ऑफ मेडिसिन ऑन कोविड पेशेंट, स्पेशली स्टेरॉइड विदाउट कंट्रोलिंग शुगर लेवल, ये एक मेन कारण रहा है. कि क्योंकि ये सवाल अक्सर आता है कि पहली वेव में ये क्यों नहीं आया था, दूसरी वेव में ही क्यों आया. Then also the post-COVID unhygienic lifestyle at home also triggered to afflict immunosuppression health system. यानी कि आपको COVID हुआ है, दवाइयाँ भी खाई हैं और अभी आप जो lifestyle maintain कर रहे हैं वो hygienic नहीं है, healthy नहीं है, तब भी आप जो है इस risk के घेरे में हैं. तो मुझे लगता है कि ये थोड़ा सा हमें ध्यान रखना पड़ेगा, खासकर उन लोगों को जो इस बीमारी से उभर गए हैं और अभी भी जो पूरी तरीके से स्वस्थ नहीं हुए हैं. सो दे हैव टू बी वेरी वेरी केयरफुल फॉर रिगार्डिंग दिस. एंड यूज मास्क इफ यू आर विजिटिंग डस्टी कंस्ट्रक्शन साइट्स, वेयर शूज, लॉन्ग ट्राउजर्स, लॉन्ग स्लीव शर्ट्स एंड ग्लव्स वाइल गार्डनिंग. ये उस केसेस में है, नॉर्मल आदमी के लिए नहीं है जो रिस्क ग्रुप में है. क्योंकि जैसे मैंने कहा कि इस फंगस के जो सीड है, स्पोर्स है, वो हवा में भी हैं, पानी में भी हैं, मिट्टी में भी हैं. तो और एंड कंट्रोलिंग शुगर लेवल जो आपका है उसको मॉनिटर करना बड़ा बड़ा इम्पॉर्टेंट है. सो इसमें जैसा मैंने कहा कि अगर मान लीजिए आपको ये डाउट होता है और ये कंफर्म हो जाता है कि दिस यू वन पर्सन इज हैविंग infection of this black mucor, तो इसमें जो ordinary hospital है वहाँ पे treatment इसका नहीं होगा. You have to take him to a multi-speciality hospital. ये एक इसपे treatment के लिए एक multi-disciplinary expertise जो है वो चाहिए. इसमें हमें ENT specialist चाहिए, neurologist चाहिए, microbiologist चाहिए. वो confirm करेगा कि ये fungus का type क्या है, कौन सा है. Then internal medicine specialist चाहिए, dentist चाहिए, and orthopedics. So कितने सारे लोग, क्योंकि generally जो हमारे घर के आसपास जो clinic या छोटे hospital होते हैं वहाँ पे ये multi speciality नहीं होती है, तो वहाँ पे ये treatment नहीं होगा. It is better कि first information पे ही जब आपको पता लग जाता है, we should take him to the a good hospital where this all facility is there. And then medicine and treatment जो है इसका वही है जो antifungal drugs जो दी जाती है. surgery अगर जो infection है वो इतना हो गया है कि जो drug से control नहीं हो सकता, वो फिर आपका हमारा operation ही रहता है. और इसमें जो मतलब prescribed standard protocol है इस disease के treatment का, क्योंकि ये disease जो है वो नई नई है like COVID. So it depend on the location of the suspected infection. जब हम वो देखते हैं कि मतलब treatment के बारे में, तो उसमें a sample of the fluid from the respiratory system may be collected for testing in the lab. Otherwise, a tissue biopsy or a CAT scan of your lung, sinus may be conducted. तो ये treatment का तरीका है, confirmation का test का. और some doctor जो है अभी वो MRI भी recommend कर रहे हैं कुछ cases में. ये देखा गया है. सो क्रूशली नाउ इसके बारे में ना कुछ मिथ और सुपरस्टिशंस भी कुछ जुड़ गए हैं. सो क्रूशली म्यूकर माइकोसिस कैन नॉट बी ट्रांसमिटेड फ्रॉम पर्सन टू पर्सन लाइक कोरोना. तो ये एक आदमी से दूसरे में नहीं फैलता है. सो देर इज नो नीड फॉर पीपल टू आइसोलेट अनलेस ऑफ कोर्स दे आर हैविंग ए ऑनगोइंग COVID-19 इन्फेक्शन. यानी कि अब वो कोविड भी है, उसको म्यूकर माइकोसिस भी हो गया, तो आइसोलेशन करने की जरूरत है. लेकिन अगर उसको कोविड इन्फेक्शन नहीं है तो आइसोलेट करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये वन एक आदमी से दूसरे आदमी में नहीं फैलता है. द सोर्स ऑफ इन्फेक्शन जैसे मैंने कहा कि वो आपका इन्वायरमेंट है, आपका मिट्टी है, आपका पानी है, उससे वो हो सकता है. लेकिन एक आदमी से जिसको हो गया उससे नहीं फेंकेगा. और आपका अगर इम्यून सिस्टम नॉर्मल है तो भी आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी. और ये जनरली कुछ मिसकंसेप्शन थे कि ये डिह्यूमिडिफायर से या जो
अब ऑक्सीजन सिलेंडर से या प्याज से, इनसे भी ये नहीं फैलता है. दिस इज ऑल मिथ. देर इज नो क्लिनिकल एविडेंस टू शो दैट देर इज एनी रिलेशनशिप ऑफ ब्लैक म्यूकर, ब्लैक फंगस विद एनी ऑफ दिस अकरेंसेस, विच इज सो. जो डेंजरस पार्ट है इसका वो ये कि ये म्यूकर माइकोसिस कैन लीड टू लॉस ऑफ अपर जॉस. जो जो मैंने पहली स्लाइड दिखाई थी जिसमें एक ब्लैक स्पॉट दिख रहा था, उस केस में ऐसा ही होता है कि हो सकता है कि वो इन्फेक्शन इतना फैल गया है कि आप उसको दवाई से ठीक नहीं कर पाएंगे इमीडिएटली. तो उसके लिए सर्जरी वो है, और सर्जरी में हो सकता है कि पूरा जॉ जो है या उसका एक पोर्शन निकालना पड़े. और समटाइम ये आँख के केस में भी हुआ है, क्योंकि काफ़ी पेशेंट, मैंने 3-4 केसेस जो रिपोर्ट हुए थे उसमें पूरा आँख जो है वो एक आँख निकालना पड़ा पेशेंट का, जिसमें एक बच्चा भी था जो बॉम्बे के, बॉम्बे में जो रिपोर्ट आया था वो ही वॉज ए वेरी यंग बॉय, मेरे 8 या 10 साल का बच्चा था. तो बट वो डायबिटिक उसके थे, उसके प्रॉब्लम, तो वो पूरा आँख जो है वो निकालना पड़ा. और उसमें क्या है कि वो जो पोस्ट ट्रीटमेंट जो प्रॉब्लम होती है वो यही है कि डिफिकल्टी जो है चबाने में, निगलने में होगी. जो फेस का जो एस्थेटिक्स है, यानी आपका जो फेशियल जो ब्यूटी है वो बुरा होगा डेफिनेटली, और उससे जो है हमारा जो सेल्फ स्टीम है वो लो हो सकता है. तो ये सब नौबत आए ही नहीं. मैं तो ये कहता हूँ कि हमें थोड़ा सा प्रिकॉशन हम रखें, अगर तो हमें हम ये स्टेज तक हम पहुंचेंगे ही नहीं. सो वन शुड रिमेंबर दैट इट इज़ अ वेरी रेयर डिसीज, हाउएवर सम ग्रुप ऑफ पीपल आर मोर वल्नरेबल देन अदर्स, एंड दैट प्रीडिस्पोज़ेस पेशेंट इज अनकंट्रोल्ड डायबिटिक प्लस इम्यूनोसुप्रेसिंग स्टेरॉइड एंड प्रोलॉन्ग आईसीयू स्टे. And organ transplant cases are much, much prone as compared to the normal person. So expert advise you to use mask. Even also in a COVID case also. But kyunki ye dust mein hai, iska spore bhi kafi bada hota hai, toh ordinary mask will also help. But वैसे भी अभी क्योंकि COVID का अभी तो period चल ही रहा है, हमें तो mask को पहनने के लिए advise करा ही है, तो it will also protect you from this black fungus as well. So I hope आपके जो doubts होंगे काफ़ी कुछ इस fungus के बारे में या myth या conception है, मैंने उसको clear करने की कोशिश करी है. And if you have any question, so I'll try to answer that. So thank you very much for giving me this opportunity. And I would like to thank National Council for Urban and Rural Development Society Jammu, especially all my friends Ashik Hussain, then Jafar, Kuldeep, and many more which I am not able to see on the screen. So thank you very much for giving me this opportunity, and I mean your questions are welcome. Thank you Dr. Tyagi sir. Indeed, this was, as usual, an informative, simple, and an amazing talk. Your session was full of enthusiasm, passion, and priceless knowledge. Thank you once again, sir. Thank you. अगर किसी भी participant का पहला कोई question है, पहले हम वो ले लेते हैं, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं. Any participant? Good evening, sir. Good evening. Yeah. So is there any vaccine available for this mucomycosis like mucus? इसका वैक्सीन नहीं है, बट इसका स्टैंडर्डाइज प्रोटोकॉल है. एंटीफंगल जो ड्रग्स जो है, जैसे ना एंटीबायोटिक हम लेते हैं, एंटीफंगल भी दवाइयां हैं, और वो जो ट्रीटमेंट है एक्चुअली जैसे मैंने कहा ना वो लंबा चलता है. ये बहुत कॉमन डिसीज नहीं है ह्यूमन बींग्स में, ये एक बड़ी रेयर सिचुएशन है. और उसके लिए अब मैंने जैसे कहा ना कि पहले से ही कुछ आपके किसी पेशेंट के हालात ऑलरेडी कुछ हैं, तब जाके ये हो जाता है. तो और अभी सिचुएशन में हम देख रहे हैं कि जो नंबर है वो बढ़ गए हैं. पीपल आर डायबिटिक और दे और उनका शुगर लेवल बढ़ गया ओवर ट्रीटमेंट को लेके.
ओके, तो इसलिए उसका पूरा दवाइयां हैं इसकी, एंटीफंगल दवाइयां हैं, बट जो ट्रीटमेंट है इट इज़ वेरी प्रोलॉन्ग, 1 महीने से 3 महीने तक है, जिसमें ओरल भी मेडिसिन है या इंटरवेनस, वो डिपेंड करता है सीवियरिटी ऑफ इन्फेक्शन क्या है. ये क्योंकि फंगल इन्फेक्शन होते रहते हैं, कई किस्म के होते हैं, और वो इतना सीरियस लेवल पे, लेकिन ये ब्लैक फंगस ही पहुंच रहा है अभी, और उसके लिए एक कंडीशन हमने क्रिएट की है ना, वो कारण वो है. तो उससे घबराने की जरूरत नहीं है, वैक्सीन नहीं है इसका, देयर इज नो वैक्सीन फॉर दैट, बिकॉज ये तो ऑर्डिनरी इन्फेक्शन है. थैंक यू थैंक सर, यू सर. या थैंक यू सर. जी हमारे साथ डॉक्टर के एन पांडे सर भी हैं. देख हाँ, बुलाइए बुलाइए उनको. मैंने इनवाइट किया इनको, पांडे सर को. हाँ, सर एक क्वेश्चन आया है अभी हाँ चैट सर, एक बॉक्स में, कि क्वेश्चन है अगर फिलहाल. कोई, ये डॉक्टर साहब से भी पूछ लो, के एन पांडे सर हैं, तो अगर इफ ही हैज एन आइडिया, टू टू माय सर नॉलेज वो उसका कोई वैक्सीन नहीं कोई है. पार्टिसिपेंट का एक क्वेश्चन है, कहते हाँ हैं इफ यू आर डायबेटिक एंड ऑन इंसुलिन हाँ बट योर डायबिटीज इज अंडर कंट्रोल नाउ, हाँ आर दे स्टिल मोर प्रोन टू ब्लैक फंगस? देखो ऐसा है कि डायबिटिक है, हाँ, इंसुलिन है, लेकिन कंट्रोल में है. नहीं, बट इसमें इसमें प्रॉब्लम क्या है कि डायबिटिक है एंड यू आर टेकिंग इंसुलिन, जिस दिन नहीं लिया उसी दिन आपका जो शुगर है वो गड़बड़ा जाएगा. सो यू आर इन ए प्रोन कैटेगरी, डेफिनेटली यू आर इन टू ए प्रोन कैटेगरी. लेकिन अगर ये आपका शुगर लेवल आप मेंटेन करते हैं, हेल्दी लाइफस्टाइल मेंटेन करते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है. ये केस बिगड़े ही वहां पर है जिन लोगों ने डायबिटिक थे या डायबिटिक नहीं थे, लेकिन जो स्टेरॉइड लिए और उस टाइम पे अपने शुगर मॉनिटर नहीं किया. शुगर को कंट्रोल करने के लिए भी डॉक्टर दवाई दे रहे हैं ना, तो जिन लोगों ने सिर्फ स्टेरॉइड लिए, शुगर कंट्रोल करने के लिए मेडिकेशन नहीं लिया, वो लोग इस चपेटे में ज्यादा आए हैं. और डेफिनेटली मतलब अगर आपका शेड्यूल मान लीजिए एक दिन इंसुलिन आपने नहीं लिया, ये मैं इस ड्रग के इस प्रॉब्लम के साथ, तो यही दिक्कत है ना कि यू बिकम एन हैबिचुअल ऑफ टेकिंग इंसुलिन पर डे, और एक दिन अगर आपने नहीं लिया तो फिर क्या हो गया. तो आपको तो थोड़ी सावधानी उस पे उस व्यक्ति को सावधानी थोड़ी ज्यादा रखनी पड़ेगी बाकी के मुकाबले. जी सर एक क्वेश्चन मेरा है कि सर अगर मेरे किसी ख्याल को में अब डायबिटिक हाँ भी नहीं है, कोविड भी नहीं हुआ, हाँ तो हाँ उसको अगर कोई प्रॉब्लम रहती है नेजल की, क्या उसका सिम्टम उससे साइनस की प्रॉब्लम रहती है, क्या उसको साइनस की प्रॉब्लम है, या कोई उसके वो उसका प्रोन भी हो सकता है कि थोड़ा तो सा ब्लैक फंगस का डर भी रहता है? जनरली टू टू बेस्ट ऑफ माय नॉलेज आंसर इज नो, नहीं होगा. लेकिन वो अगर वो इन्फेक्शन मान लो ज्यादा बढ़ गया, साइनस के साथ प्रॉब्लम क्या होती है, साइनस इज बेसिकली फ्लूड इकट्ठा हो गया आपके कैविटीज में और उसमें बैक्टीरियल या फंगल ग्रोथ होती है. इसीलिए कहते हैं ना कि आप जो जो नेचुरल थेरेपी है कि गर्म पानी का नाक में एक नोस्टल से डालो दूसरे से निकालो, या वो और जो तरीके हैं नेजल ड्रॉप कुछ जल डालो, नीति जल नीति जो हाँ, तो वो उतना प्रॉन नहीं है, उसको नहीं होगा. क्योंकि पहले अगर आपने सुना हो कि कहीं आपको कोई वो केसेस मिले ही नहीं होंगे, इक्का दुक्का कोई जिसको बहुत सीवियर लेवल पे डायबिटिक है, ऑर्गन उसके जो है वो मतलब कुछ ऑर्गन ऑलरेडी वो कहते हैं ना सड़ गए गल गए, जो एक्सटर्नल ऑर्गन भी है वहां पे ये चीज हो सकती है. लेकिन नॉर्मल केस में साइनस का अगर कॉम्बिनेशन जो प्री कंडीशन है उनके साथ नहीं है, तो यू आर आउट ऑफ डेंजर, ऐसा नहीं है. हाँ इंडिया में अभी मैक्सिमम लोगों को साइनस का प्रॉब्लम, दिल्ली में तो हर तीसरे आदमी को साइनस का प्रॉब्लम है बिकॉज ऑफ पोल्यूशन. तो पोल्यूशन यू आर नॉट इन दैट डेंजर कैटेगरी. या यस बहुत बहुत शुक्रिया सर. आई थिंक कि आप पार्टिसिपेंट्स का भी कोई हम क्वेश्चन नहीं है, और क्योंकि सारे जानते हैं कि ये प्रोग्राम जो है विज्ञान प्रसार और नेशनल काउंसिल फॉर अर्बन एंड रूरल डेवलपमेंट सोसाइटी जम्मू आप तक पहुंचा रही है, तो अगर हम जफरुल्ला खान साहब जो फाउंडर सेक्रेटरी है नेशनल काउंसिल फॉर अर्बन एंड रूरल डेवलपमेंट सोसाइटी जम्मू के, अगर हम उनको ना सुने तो मेरे ख्याल में प्रोग्राम तबाह
तब तक कंप्लीट करना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन सा है। तो मैं बड़े अदब व एहतराम के साथ मिस्टर जफरुल्लाह खान साहब, फाउंडर सेक्रेटरी नेशनल काउंसिल फॉर अर्बन एंड रूरल डेवलपमेंट सोसाइटी जम्मू, उनको दावत देता हूं कि वो अपने ख्यालात रखें। जफरुल्लाह खान साहब। आशिक सर, आई हैव वन क्वेश्चन। ओके मैम, श्योर। डॉक्टर त्यागी। या डॉक्टर त्यागी, मैंने ही आपसे क्वेश्चन पूछा था ये डायबिटीज का। मैं आपसे ये भी जानना चाहती हूँ, ये जो स्ट्रेन हैं जैसे राइजोपस है या म्यूकर है, या इनके इनमें से ज्यादा कौन सा जो है वो कॉज करता है डिजीज इसमें? ये अभी ये जो केसेस आए हैं ये तो म्यूकर वाले ही ज्यादा आए, म्यूकर वाले ज्यादा है। मतलब जो जो रस्ट कैटेगरी में आते हैं ना, वो एक्चुअली ये पूरा ग्रुप ऑफ फंगस है, तो इसमें मैक्सिमम जो केसेस आए हैं वो उसको जो कहते हैं कि एक होस्ट स्पेसिसिटी जो जिसको हम बोलते हैं, एवरी पैथोजन इज नॉट लाइक कॉजिंग ए डिजीज टू ऑल लाइफ फॉर्म ना, उसके लिए होस्ट जो है वो स्पेसिफिक होती है। तो इसमें म्यूकर के लिए ह्यूमन बॉडी या बॉडी ऑर्गन जो है वो वही है, बाकी जनरली नहीं आते हैं इसमें। जैसे ब्रेड को हम कहते हैं राइजोपस, उस पे भी आ जाता है। हाँ, राइजोपस आता है उस पे। हाँ, तो ब्रेड का बहुत नाम आ रहा है, इसलिए हाँ, पूछा कि म्यूकर ज्यादा आ रहा है कि राइजोपस ज्यादा है इसमें। नहीं नहीं, म्यूकर ही है, ह्यूमन बींग्स में म्यूकर ही आएगा। ओके ओके, थैंक यू थैंक यू। तभी तो उसका नाम म्यूकर माइकोसिस रखा ना, इसीलिए पूछा। ओके, थैंक यू सर। थैंक यू थैंक यू। जफरुल्लाह खान साहब। थैंक यू सर। रेस्पेक्टिव डॉक्टर नकुल प्रसाद, डायरेक्टर विज्ञान प्रसाद, डॉक्टर बी के त्यागी जी साइंटिस्ट, डॉक्टर भारत भूषण साइंटिस्ट की, माई टीम डॉक्टर आशिक खान साहब, कुलदीप सर और मेरे फ्रेंड डॉक्टर के एन पांडे जी और भाई बाकी पार्टिसिपेंट्स, गुड इवनिंग सर, गुड इवनिंग टू ऑल। मैं तो ज़्यादा कुछ ना बोलूँगा, सिर्फ जो हमारी ये कोलैबोरेशन रही पिछले 17 साल से, उसका मैं थोड़ा सा हिस्ट्री बताना चाहूँगा डॉक्टर साहब को। तो हमने इसमें एक स्टडी की थी अपने लेवल पे, मैंने मेरी टीम ने, शायद कहना ये गलत हो या सही आप बता सकते हैं, हमारी जम्मू प्राविंस के जम्मू एंड कश्मीर में जो साइंस कम्युनिकेशन स्टार्ट ही हमारा 2004 से, जब से हमारी कोलैबोरेशन हुई तब से हुआ। पहले हमारे यहाँ पर कोई भी साइंस कम्युनिकेशन प्रॉपरली नहीं था, तो हम एनसीएसटी से जुड़े, उसके बाद काफ़ी विज्ञान प्रसार से हम पहले जुड़ चुके थे, तो विज्ञान प्रसार ने हमें, विज्ञान प्रसार छोड़ के और बहुत सारे रास्ते दिए, बहुत सारे प्लेटफार्म पे त्यागी सर थे, उनके बाकी टीम जो और भी लोग थे उस वक्त के हिसाब से, उन्होंने हमें बड़ा सपोर्ट किया। जैसे कि हमारे डिफरेंट प्रोग्राम्स त्यागी सर के अंदर हुए, इनोवेटिव प्रोग्राम था फिजिक्स केमिस्ट्री वर्कशॉप ऑन वर्मी कंपोस्ट वर्कशॉप स्पेशली फॉर टीचर्स ऑफ ट्राइबल कम्युनिटी। डॉक्टर साहब, मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, जो हमारा यहाँ पर ट्राइबल कम्युनिटी का सिलसिला है, पर्टिकुलरली हमारी गुज्जर्स नोमार्स, इनके मोबाइल स्कूल सर में भी हमारी कंट्री में भी एक यूनिक एग्जाम्पल है, मे बी इन द वर्ल्ड हो, 6 महीने ये जम्मू प्रोविंस के पहाड़ी पे रहते हैं लोअर बेल्ट में और 6 महीने ऊपर। आज की डेट में कोई भी स्कूल मोबाइल स्कूल जम्मू में नहीं है, सब कश्मीर के हायर रीचेस पे हैं भाई, पर्टिकुलरली ये जो हमारे अमरनाथ की बेल्ट में। तो इनके लिए बहुत ही बड़ा काम, हमने एनसीएसटीसी को भी बहुत बार रिक्वेस्ट की थी, अल्टीमेटली त्यागी सर ने हमारी बात सुनी और इस पर काम किया। पर्टिकुलरली जो लोग टोटल नेचर में रहते हैं, टोटली नेचर में, तो इसमें प्रोग्राम को हमने बना दिया कि नेचर स्टडी, कि साइंटिफिकली नेचर स्टडी को कैसे ये लोग अडॉप्ट करें और लोकल ही जो मटेरियल है उनको एज ए लेबॉरेटरी एज ए इंस्ट्रूमेंट बना के उस पर कैसे काम करें। इसलिए हमने पूरे डिस्ट्रिक्ट को कवर किया, तो और इन स्कूलों के लिए कोई किसी किस्म की कोई अपॉर्चुनिटी नहीं थी, कोई ट्रेनिंग प्रोग्राम नहीं होता था, बस ये इनको आना जाना ही आता था, कोई किसी किस्म ना टीचर्स के साथ ना स्टूडेंट्स के साथ। हमने पहले टीचर्स के साथ ट्रेनिंग की, फिर उसके बाद टीचर्स एंड स्टूडेंट का मिलकर प्रोग्राम किए। तो अब सर कोरोना की वजह से 2 साल से थोड़ा सा कम है,
तो इसके अलावा और भी जो भी डिफरेंट प्रोग्राम हमारे हमने जनरल और टाइम टू टाइम हमारे लोकल टीचर्स के लिए स्टूडेंट्स के लिए साइंस फेयर हमने किए, तो सर इन फ्यूचर भी कोई भी इनोवेटिव प्रोग्राम जैसे डॉक्टर साहब ने बोला कि जो भी आफ्टर कोरोना कोविड हम अच्छे से अच्छे यहाँ प्रोग्राम करेंगे, हमारी टीम सर ऑलवेज आपके साथ जुड़ी हुई है, जैसे आपका हुक्म होगा हम इस पर करने के लिए तैयार हैं। तो इसी के साथ में आपका पूरी डॉक्टर साहब का, त्यागी सर का, डॉक्टर डॉक्टर भागभूषण जी का थैंक्स करता हूँ, और डॉक्टर जो हमारे ये हैं ICMR से, इन्होंने मेरी रिक्वेस्ट में ज्वाइन किया, इनका भी मैं स्पेशली शुक्रिया करता हूँ। थैंक यू वेरी मच। बहुत बहुत शुक्रिया खान साहब। तो जाते जाते मैं कुलदीप सर से गुजारिश करूंगा कि वो शुक्रिया के दो बोल जो हैं विज्ञान प्रसार को नेशनल काउंसिल फॉर अर्बन एंड रूरल डेवलपमेंट सोसाइटी की ओर से और सारे पार्टिसिपेंट्स की ओर से। मिस्टर कुलदीप गुप्ता सर, थैंक यू डॉक्टर आशीष सर, रिस्पेक्टेड डॉक्टर नकुल पाव सर, डॉक्टर डायरेक्टर विज्ञान प्रसार, डॉक्टर भारत भूषण साइंटिस्ट ई विज्ञान प्रसार, डॉक्टर बीके त्यागी साइंटिस्ट एफ विज्ञान प्रसार, हमारी टीम में जफरुल्ला खान जी फाउंडर सेक्रेटरी NCERTS, डॉक्टर आशीफ हुसैन प्रोफेसर फ्रॉम डिग्री कॉलेज शाहपुर, एंड माय डियर पार्टिसिपेंट, ये बहुत ही अच्छा स्टेप एक विज्ञान प्रसार ने लिया है कि जो आज का जो सेंसिटिव इशू है ब्लैक फंगस, क्योंकि इसकी अवेयरनेस बहुत ही जरूरी थी इस प्रेजेंट सिनेरियो में, जहां तक कि लोग कोरोना से तो बच रहे हैं लेकिन एक नई चीज जो उसको ओवरराइड कर रही है ब्लैक फंगस। हाल ही हमारे रिलेटिव में भी एक ऐसा ही चांस हुआ है कि हमारे ये क्लोज रिलेटिव सिस्टर इन लॉ कोरोना कोविड पेशेंट होते हुए घर में ही आइसोलेटेड थे, हफ्ते के अंदर ही उनको पता नहीं लगा कि ब्लैक फंगस उनको अंदर ही अंदर आया जा रहा था। अल्टीमेटली उन्होंने सेवन डे स्ट्रगलिंग शी लॉस्ट हर लाइफ। तो बहुत ही ये दुखद समाचार रहा इसके, हमने अपने क्योंकि ये बड़ा बहुत जरूरी इशू था समझना सबके लिए, तो मैं इसके लिए बहुत थैंक करना चाहूँगा विज्ञान प्रसार ने कि बहुत अच्छा स्टेप लिया। डॉक्टर नकुल प्रसाद ने जो स्टार्टिंग में अपने ओपनिंग रिमार्क्स में उन्होंने स्ट्रेस दिया कि कैसे साइंस कम्युनिकेशन प्रोग्राम को कैसे प्रमोट किया जाए, और इंक्वायरी बेंट ऑफ माइंड जो उसको स्ट्रेस किया गया, उस बहुत ही खुशी की बात जो है कि उसका मैगजीन रसाला कि लोकल लैंग्वेज में विकासता में बहुत डिफरेंट लैंग्वेज में तो है ही है, खासकर कश्मीरी और डोगरी में भी उन्होंने अभी उनसे सुनने का मौका मिला, तो उनके लिए मैं हम बहुत हमारी खुशी की बात है। और इन्होंने इस बिजी शेड्यूल में इसका इनिशिएटिव लिया और इस इंफॉर्मेटिव स्पीच जो उन्होंने हमें अवेयर किया इम्प्रेसिव स्पीच, उसके लिए मैं NCERTS की तरफ से हाईली थैंकफुल हूँ। उन्होंने इस प्रोग्राम का आगाज किया, उनकी निगरानी में एक अच्छा प्रोग्राम चला। उसके बाद डॉक्टर भारत भूषण जी जो कि बहुत एनर्जेटिक और यंग दिख रहे हैं हमें, तो हमें जो ट्राइबल एरिया में बहुत अच्छा काम करने का बीड़ा उठा रखा है प्लानिंग और पॉलिसीज में, उनका भी हम आगे हमें मिलने का मौका मिलेगा, बहुत अच्छे प्रोग्राम हम ऑफलाइन में करने की कोशिश करेंगे। तो बहुत ही एनर्जेटिक वे, क्योंकि जिस ढंग से उन्होंने बात किया है कि बहुत एक जंग एनर्जेटिक वे में वो ऐसा लग रहा है कि कुछ करने का जज्बा रखते हैं। तो उसके बाद हमारे डॉक्टर त्यागी सर जिन्होंने आज के पूरे प्रोग्राम का जो मेन स्पीकर रहे हैं, बहुत ही ब्यूटीफुली उन्होंने सिंपल और प्रैक्टिकल ढंग से बहुत इजीली लैंग्वेज जो कि हम कहते हैं कि सिंपल लैंग्वेज जिसमें हर बच्चे को भी, क्योंकि इसमें स्टूडेंट भी जुड़े हुए थे कुछ, कि सिंपल लैंग्वेज उन्होंने समझाने की कोशिश की। सबसे बड़ी बात जो मुझे त्यागी जी सर की बात आई पसंद, वो साथ साथ जो साइंस टून कार्टून जो चल रहे थे, साइंस टून का बहुत इसमें इसकी अपनी प्रेजेंटेशन में उन्होंने उसका बहुत इसमें वर्णन किया, किस तरह से साइंस को पॉपुलराइजेशन करने का भी एक बहुत अच्छा स्टेप है ये साइंस टून, क्योंकि ये साइंस टून से जल्दी ही हर बच्चा बड़ा अट्रैक्टिव होता है और उस चीज़ को जल्दी फॉलो करने की कोशिश करता है मेरे ख्याल से, क्योंकि ये बहुत एक अच्छा मीडिया है। और जो अवेयरनेस इस काल में जो इतनी ज़रूरी थी कि लोगों को ये बहुत गलत फहमियाँ पड़ रही थी, जैसे जे भी जैसे आपने अभी कहा कि एक पर्सन से दूसरे पर्सन में ट्रांसमिट होता या नहीं होता अनटिल एनालिसिस की कि वो कोविड पॉजिटिव ना हो, तो ये बहुत अच्छी हमें जानकारी मिली। और साथ ही साथ पार्टिसिपेंट के जो क्वेश्चन आंसर का प्रॉपर उनको साथ में साथ उनको मिलता गया रिस्पॉन्स, तो ये ऐसा लगता था कि कोई एक स्पेशलिस्ट डॉक्टर के कम इनकी वार्ता नहीं थी, कि एक मेडिकल प्रोफेशनल जैसे
इंसान काम करता है, पूरी इसकी नॉलेज लेके म्यूकोमाइकोसिस की वो लेके हम सबके बीच में आए, बहुत ही ब्यूटीफुली ढंग से अपने पीपीटी के जरिए हमें अवगत कराया। आई एम हाईली थैंकफुल टू डॉक्टर त्यागी जी फॉर दिस वंडरफुल प्रेजेंटेशन एंड वेरी इन्फॉर्मेटिव एंड इन वेरी सिंपल एंड प्रैक्टिकल वे। तो उसके साथ ही जो हमारे साथ हमारी टीम में हमारे साथ डॉक्टर आशिफ सैन जी, जिन्होंने पूरे प्रोग्राम की प्रोसीडिंग्स को चलाया और बहुत ब्यूटीफुल इनोवेटिव तरीके से और पूरा समा बांध रखा, उनका मैं तहदिल से शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि आगे भी हमारे साथ जो शाम शाम चलते रहते हैं और बहुत ही इनका योगदान है हमारी ऑर्गेनाइजेशन के लिए। थैंक यू डॉक्टर सर। और जफरुल्लाह खान का तो मैं हमारे अपना ही अपना प्रोग्राम है, फिर भी इनका बड़ा इनिशिएटिव रहता है कि हम प्रोग्राम को आगे लाएं और बढ़ चढ़ के हमें इनकरेज करते हैं इस प्रोग्राम को आगे लेके चलो, ये आपकी ड्यूटी है, आपने करना ही करना है, तो हम भी जल्दी से रेडी हो जाते हैं। तो सबसे आखिर में मैं ये कहना चाहूँगा कि जब तक ऑनलाइन प्रोग्राम जब तक कामयाब नहीं हो सकता, तब तक कि आपने हमारी टेक्निकल टीम, हमारी टेक्निकल टीम के जो भी पर्सन इसके पीछे हैं, चाहे वो विज्ञान प्रसार से जो भी हैं, उनके जितने भी पर्सन इसके पीछे हैं, उनका मैं बहुत तहदिल से शुक्रिया करना चाहूँगा कि क्योंकि टेक्निकल टीम के बगैर ऑनलाइन का प्रोग्राम सक्सेस होना बहुत ही बहुत मुश्किल है। तो हमारे बीच हमारे जो पार्टिसिपेंट्स हैं, जो इनके लिए हमारा प्रोग्राम था, जिनके लिए हमारा प्रोग्राम था, उनका मैं तहदिल से शुक्रिया करना चाहूँगा कि उन्होंने इस पार्टिसिपेंट ने इनको पूरा सुना, बड़े अच्छे तरीके से बेयर किया और बड़ी इन्फॉर्मेशन गैदर की। उम्मीद करता हूँ पार्टिसिपेंट से कि वो इस इन्फॉर्मेशन को और पॉपुलराइज करें और लोगों तक फैलाएं, ताकि दूसरे भी अवेयर हो जाएं कि इस जो इन बीमारियों से जूझ रहे हैं, ताकि आगे प्रिकॉशंस जो ठीक भी हैं वो प्रॉपर प्रिकॉशन लेके इस नामुराद बीमारी से बचने की कोशिश करें। तो थैंक यू वंस फॉर ऑल एंड ओवर टू डॉक्टर आसिफ हुसैन सर। अब मेरे पास तो हुआ नहीं, थैंक यू वेरी मच टू ऑल पार्टिसिपेंट्स एज वेल एज ऑल गेस्ट, मेरी तरफ से भी सबको बहुत बहुत शुक्रिया। एंड डॉक्टर डॉक्टर पांडे जी अगर कुछ बोलना चाहें तो। हाँ डॉक्टर पांडे सर। डॉक्टर के एन पांडे जी अगर कुछ बोलना चाहें। माइक ऑफ है इनका। हाँ विज्ञान प्रसार के डायरेक्टर डॉक्टर पारासन सर, डॉक्टर त्यागी सर, डॉक्टर हुसैन साहब, डॉक्टर भारत भूषण जी, डॉक्टर कुलदीप गुप्ता साहब, डॉक्टर जफर साहब और सभी पार्टिसिपेंट्स, मुझे बहुत ही आनंद आया ये कार्यक्रम सुनकर के। डॉक्टर त्यागी सर ब्लैक फंगस के बारे में इतनी अच्छी जानकारी दिए, राइट फ्रॉम कैसे होता है, क्यों होता है, कैसे बचा जाए, क्या क्या दवाइयाँ हैं, क्या क्या प्रिकॉशंस हैं, इतनी अच्छी जानकारी। तो पता नहीं अभी मेरे ख्याल से 100 पार्टिसिपेंट्स होंगे, मेरा तो कहना था कि अगर स्कूली बच्चे इससे प्रोग्राम से जुड़ते तो इस जानकारी का प्रचार प्रसार इतना बढ़ जाता, इसका इतना इम्पैक्ट होता, बहुत लोगों को जानकारी मिलती। जफर साहब से मेरी मुलाकात जम्मू में हुई थी 2 बार विज्ञान प्रदर्शनी के समय पर, उन्होंने विज्ञान प्रसार से जुड़ने के बारे में अपनी जानकारी दी थी। वास्तव में ये कार्यक्रम सुन करके बहुत ही आनंद आया, ताकि आपके लोकल लेवल पर इतनी अच्छी जानकारी, ब्लैक फंगस पर कितनी प्रॉब्लम हुई है, अभी एक पार्टिसिपेंट ने पूछा था कि इसकी वैक्सीन के बारे में, इसकी वैक्सीन तो नहीं है लेकिन हाँ एम्फीटेरिसिन बी एम्फीटेरिसिन मेडिसिन, लेकिन ऐसा नहीं कि ओवर द काउंटर जाकर के और मेडिसिन लें और खा लें, ये स्पेशलिस्ट की सलाह में ही मेडिसिन लेने की जरूरत है। डॉक्टर पारासर सर की बात मुझे बहुत अच्छी लगी कि आप लोग जो एक्टिविटीज करते हैं इस पर आर्टिकल लिखे हैं और वो उसको तरह तरह से विभिन्न मतलब पत्र पत्रिकाओं में या बुक्स फॉर्म में प्रकाशित करेंगे, ताकि इसकी जानकारी प्रचार प्रसार देश के विभिन्न कोनों में पहुंच सके। तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा, आयोजक गण जितने भी हैं, डॉक्टर हुसैन साहब हैं, डॉक्टर जफर साहब हैं, डॉक्टर कुलदीप जी हैं, बहुत ही अच्छा लगा कि ये कार्यक्रम हुआ। डॉक्टर त्यागी सर आपका कार्यक्रम बहुत अच्छा लगा। मैं आपका पांडे सर इट इज ए प्लेजेंट सरप्राइज टू सी यू, मैं सोच रहा था पता नहीं कौन है, बट ये तो मतलब वो कहते ना कि एक क्या मैं क्या बड़ी सुखद अनुभूति हो गई आपको देख के कि आप थे प्रोग्राम में।
इसके लिए जफर साहब थैंकफुल, मैं थैंकफुल हूँ जफर साहब का, इन्होंने ली क्विज है। मैं तो सोच रहा था कि शायद जम्मू से कोई होंगे, मैं आई वाज नॉट एक्सपेक्टिंग यू। मैंने अरे अब तो हम तो पुराने मित्र हैं भाई, तो इतना आभार मत दीजिए, ये सब आपके आपके क्या बोलते हैं, कहीं ना कहीं उसमें आपका भी कंट्रीब्यूशन है, आप सब लोगों से को देख। मैंने पूरा प्रोग्राम सुना था, बहुत ही अच्छा लगा, बहुत ही वेरी मतलब इंपैक्टफुल इंफॉर्मेशन आपने ब्लैक फंगस के बारे में दी। वास्तव में बहुत बड़ी समस्या है, लेकिन उससे बचा जा सकता है। तो सर यही मुझे कहना था, आप सबके प्रति बहुत बहुत धन्यवाद, डॉक्टर भारत भूषण जी का भी धन्यवाद, और आप सभी को थैंक यू वेरी मच। हमारे साथ हमारे डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन से गोविंद शर्मा जी हैं, वो भी सर जे इन्होंने बहुत साथ देते हैं हमारे प्रोग्राम में, ये नोडल अफसर हैं फिट इंडिया के हमारे जो, तो ये जम्मू प्रोविंस में फिट इंडिया को लेके बहुत ही डायरेक्टरेट ने बहुत अच्छा काम किया, और नंबर वन पे इन्होंने स्टैंड किया कि अपने योगा का जो भी जितना भी प्रोग्राम चला है। तो ये डायरेक्टरेट स्कूल एजुकेशन से गोविंद शर्मा जी, मैं इनका भी बहुत थैंक्स करना चाहूँगा कि इन्होंने इस प्रोग्राम को आगे जुड़े हुए इसके साथ पूरा टाइम इन्होंने बिताया जहाँ। थैंक यू गोविंद जी। तो can we call it a day then? Yes sir. Huh? Yes. So okay. So thank you once again to all, and especially my friend Bharat Bhushan for giving me all that back support for this program, and thanks to entire teams of Zafar and Kuldeep and Ashik Hussain. Thank you, and let's see what more program we can do together. Thank you very much. Thank you. Thank you sir. Thank you sir.